أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير، وبك نستعين يا فتاح يا عليم. اللهم فقهنا في الدين، اللهم قوينا في الدين، رب زدني علما. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النور آية نمبر 21. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا نہیں تتبعوا، تم والے سب اتباع کرو، پیروی کرو. اے ایمان والو، نہیں تم سب اتباع کرو، پیروی کرو خطوات شیطان، شیطان کے نقشے قدم کی. خط خط بولتے ہیں نا ہم، فوٹ اسٹیپس، شیطان کے نقشے قدم کی. ومن یتبی، و اور من جو، یتبی یا وہ تبع پیروی کرے گا، خطوات شیطان، شیطان کے نقشے قدم کی. فإنه فاپھر انا بے شک ہو، وہ یأمر، وہ یعنی شیطان، یأمر یا وہ امرا حکم دیتا ہے، بالفحشائی فحش کا، بے حیائی کا، والمنکر اور نافرمانی کا. ولولا فضل اللہ، و اور لو اگر، لا نہیں، فضل اللہ ہوتا اللہ کا فضل، علیکم تم پر، و رحمتہ و اور رحمت، رحمت ہو اس کی، اس کی یعنی اللہ کی، اور اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی، ما زکا، ما نہیں زکا پاک کرتا، منکم تم میں پاک ہوتا، منکم تم میں سے، من احدن کوئی بھی، کوئی ایک بھی، ابدن کبھی بھی، تم میں سے کوئی اپنے آپ کا تزکیہ پاک نہیں کر سکتا. ولیکن اللہ، و اور لیکن، لیکن اللہ، اللہ اور لیکن اللہ، یزکی وہ تزکیہ کر دیتا ہے، پاک کر دیتا ہے، من یشاؤ من جسے، یا وہ شاع چاہتا ہے، جسے وہ چاہتا ہے. واللہ اور اللہ سمیع خوب سننے والا، علیم جاننے والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، نہیں اتباع کرو شیطان کے نقشے قدم کی، اور جو اتباع کرے گا شیطان کے نقشے قدم کی، تو بے شک وہ شیطان تو حکم دیتا ہے بے حیائی کا اور نافرمانی کا، اور اگر نہ فضل ہوتا اللہ کا تم پر، اور اس کی رحمت نہیں پاک ہوتا تم میں سے کوئی ایک بھی کبھی بھی، اور لیکن اللہ وہ پاک کرتا ہے جسے وہ چاہتا ہے، اور اللہ خوب سننے والا، خوب جاننے والا ہے. اب دیکھیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا فرما رہے ہیں. یہ ساری چیزیں جو ابھی بیان ہو چکی، تو اللہ نے کیا فرمایا، یہ سارے کیا ہیں، خطوات الشیاطین ہیں، شیطان کے رکھے قدم ہیں، یعنی اللہ کی نافرمانی اور جو بے حیائی کے کام. زنا کے تعلق سے بات ہو رہی تھی نا، اور ہم نے یہاں پر دیکھا جو تشیع الفاحشہ، فحش کو پھیلاتا ہے نا، فحش کا مطلب اس کو پبلسائز کرتا ہے. اب جیسے کہ ہم لوگوں نے کل ہی وہ ایگزامپل دیکھا کہ ہر کوئی چیز، پروڈکٹ کوئی بک رہا ہے، لیکن عورتوں کو آبجیکٹیفائی کیا جا رہا ہے اس میں. تو یہ سارا کیا ہے، فحش کو پھیلانا ہے نا، عام کرنا ہے. تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ جو شیطان کے نقشے قدم پر چلتا ہے، تو وہ کیا کر دیتا ہے، وہ اس کو فحش اور نافرمانی کی طرف گامزن کر دیتا ہے. یعنی کہ فحش کیا ہو گیا، فحش کی کیا ڈیفینیشن تھی، ہاں، ایسا گناہ جو صرف خود تک محدود نہیں ہے، وہ دوسروں کو بھی اس میں انوالو کر لیتا ہے. اب کوئی زنا کر رہا ہے تو نعوذ باللہ، پھر وہ دوسرے کو بھی انوالو کر رہا ہے. اگر کوئی نازیبا کپڑے پہن کے کوئی عورت گھر سے باہر نکلتی ہے، تو 10 دیکھنے والوں کا ایمان خراب ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرما رہے، شیطان کے نقشے قدم پر نہ چلو، وہ تو بے حیائی اور نافرمانی کا حکم دیتا ہے. اور اگر اللہ کا، کتنی چوتھی مرتبہ آئی تھنک آ رہی ہے یہ بات، کہ اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی، تو کوئی بھی تم میں سے اپنے آپ کو پاک نہ کرتا، کر سکتا تھا. اب دیکھیں یہ معاملہ دیکھیں، ہمیں کسی کا گناہ پتہ چلتا ہے، تو فوراً سے ہم نے اپنا کرنا ہوتا اس چیز کو، کہ ہاں دیکھو وہ کیسا کر رہی تھی، یہ کر رہی تھی، مطلب بہت جلدی سے عام کر دیتے ہیں. لیکن اللہ کا معاملہ کیا ہے،
सत्तार, वो हमेशा क्या करता है अपने बंदों की पर्दापोशी करता है। अगर फौरन से एक्सपोज कर दिया होता, अब जब एक इंसान जब एक्सपोज हो जाता है ना, तो फिर उसको दूसरे गुनाह करने में कोई वो नहीं पड़ती दिक्कत। हाँ भाई, अब तो मैं लोगों के सामने बुरा बन ही गया, तो अब और दो बुराई करने में क्या फर्ज है ना। तो अल्लाह सुबहाना तआला क्या करते रहते हैं, सतर पोशी पर्दा पोशी करते हैं, ताकि क्या हो जाए, लोग अपनी देखेंगे कि मेरे गुनाहों को अल्लाह ने छुपा लिया है, तो फिर इसलाह करने का मौका होता है उसके पास कि मैं अपने आप को क्या कर लूँ, सुधार लूँ। वो तौबा करता है, इसलाह करता है। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहाना तआला क्या फरमा रहे हैं कि अगर अल्लाह का फजल और रहमत ना होती, अगर तुम्हारे गुनाहों की पर्दा पोशियां ना हो रही होती, तो अल्लाह तुम में से कोई अपने आप को पाक ना कर सकता था। हर कोई सोचता कि जब मुझे एक्सपोज ही कर दिया गया, जब लोगों के सामने मतलब लाकर खड़ा कर दिया गया कि मैंने यही गुनाह किया है, तो अब मैं जो चाहे करता हूँ, तो वो क्या करता, कभी भी अपने आप को पाक नहीं करता, कभी भी वो अल्लाह से तौबा नहीं करता, कभी भी वो इस्लाह अपनी नहीं करता। तो अल्लाह ही का फजल है और उसी की रहमत है कि क्या कर देता है, वो लोगों को पाक कर देता है उनके गुनाहों से। और अल्लाह खूब सुनने वाला, बहुत जानने वाला है। चले रिपीट करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 22। वला यअतली उलुल फजली मिनकुम वस्सअती, वला व और ला नहीं, और नहीं यअतली हमजा तलाम यानी कसम खाना, ठीक है, और ना कसम खाए, एक मिनट ना, इसका अलू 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 क्या चाहिए आपको? ठीक है, वला और नहीं हमजा लाम वाव इसका रूट वर्ड है। वला या तली, और नहीं वो कसम खाए उलुल फजली फजल वाले, फजल और मिनकुम तुम में से, वसाती और वसअत वाले, और ना कसम खाए फजल वाले उलू। देखिए उलू आ गया ना, उलू उलू आ जाएगा, उला आ जाएगा, उली आ जाएगा, तीनों का मतलब होता है वाला, ठीक है, उस वाले, एक्चुअली ये प्लूरल हो जाता है वाले, और जा जू जी का भी तर्जुमा होता है वाले। वला और नहीं या तली कसम खाए उलुल फजली फजल वाले मिनकुम तुम में से, वसाती और वुसअत वाले अन के, यू तू या वो वावलिफ सब हमजा ता या अता करेंगे, कि वो अता करेंगे उलिल कुर्बा कुराबत वालों को यानी करीबी रिश्तेदार। देखिए उली आ गया, उलू आया, अब उली आया, कुराबत वालों को, करीबी रिश्तेदारों को, वल मसाकीना और मिसकीनों को, वल मुहाजिरीना और मुहाजिरों को, फी सबीलिल्लाही अल्लाह की राह में, जो मुहाजिर हैं अल्लाह की राह में, वल याफो व और लाम के ऊपर सुकून है, चाहिए के और चाहिए के, या वो वाव अलिफ सब अफो दरगुजर कर दें, वल यस्फहू व और लाम के ऊपर, यहाँ पर मुआफ कर दें, यहाँ पर तर्जुमा करेंगे वाव और लाम के ऊपर सुकून चाहिए के, या वो वावली सब सफहा दरगुजर कर दें। अला तुहिबुना, अ क्या, ला नहीं, क्या नहीं, अला क्या नहीं, तुहिबुना ता तुम, वानु सब हब मोहब्बत करते हो या पसंद करते हो, क्या नहीं तुम सब पसंद करते, अन के यग़फिरुल्लाहु लकुम, या वो गफरा माफ कर दे अल्लाहु अल्लाह लकुम तुमको, तुम्हारे लिए या तुमको माफ कर दे, क्या नहीं तुम सब पसंद फरमाते के माफ कर दे अल्लाह तुमको, और अल्लाह तो गफूर रहीम है। और वला वला या तली, और नहीं कसम खाए उलुल फजली फजल वाले मिनकुम तुम में से, वसाती और वसअत वाले, अन यू तो के वो अता करेंगे, के वो देंगे उलिल कुर्बा करीब कुराबत वालों को यानी करीबी रिश्तेदारों को, और मिस्कीनों को, और मुहाजिरों को अल्लाह की राह में, और चाहिए के वो मुआफ कर दें, और चाहिए के वो दरगुजर कर दें, क्या नहीं तुम सब पसंद करते के मुआफ कर दे अल्लाह तुमको, और अल्लाह तो बड़ा बख्शने वाला
बड़ा रहम फरमाने वाला है। अब ये आयत वही हजरत अबू बकर सिद्दीक के हक में नाजिल हुई कि उन्होंने जब कहा देखा कि हजरत मिस्ता जो कि उनके खालाजाद भाई हैं कजिन हैं ठीक है उनकी खाला है ना मिस्ता उम्मे मिस्ता वो उनके बेटे उन्होंने भी क्या हो गए थे इन्वॉल्व हो गए थे उसमें स्लेंडरिंग में। तो यहाँ पर अल्लाह सुभान व तआला क्या फर उन्होंने कसम उठा ली थी हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कि इन्होंने मेरी इस बात का भी पास नहीं रखा कि मैं इनकी इतनी हेल्प करता हूँ मैं इनको हर तरीके से मदद करता हूँ फिर भी इन्होंने मेरी बेटी के ऊपर तोहमत लगाई इसका तो कुछ रखना चाहिए था मतलब। तो उन्होंने कसम उठा ली कि आज से मैं मिस्ता को कुछ नहीं दूंगा ठीक है। तो अल्लाह सुभान व तआला ने फरमाया कि जो लोग उलुल फजल वाले जो वसत वाले जिनको अल्लाह ने कुछ अता किया हुआ है वो अपने हाथों को ना रोके यानी कि वो ऐसी कस्में ना उठा ले कि वो नेकियां इससे पहले हमने कहा था कि कुछ लोग ऐसी कस्में ना उठाएं जिससे वो नेकियों से रुक जाए है ना। अब यहाँ पर स्पेसिफिकली आ रहा है कि वो ऐसी कस्में ना उठाएं कि वो कुछ ना कुछ देंगे अपने करीबी रिश्तेदारों को या मिस्कीनों को या मुहाजिरों को अल्लाह की राह में यानी कि वो सदकात करेंगे और चाहिए कि वो दरगुजर कर दे वो जो मामला हुआ था उनके साथ उनको दरगुजर कर दे उसको ओवरलुक करे क्योंकि देखे तुम्हारा रब क्या करता है तुमसे दरगुजर करता है कि नहीं करता है कितनी मर्तबा तुमसे गलतियां होती है तुम्हारा रब फौरन तो नहीं पकड़ करता। तो एक गलती पर तुम उनकी पकड़ करोगे और नेकी के काम से रुक जाओगे तो चाहिए कि तुम क्या कर दो उनको माफ कर दो और उनसे दरगुजर कर दो। क्या तुम्हें नहीं पसंद कि तुम्हारा रब तुम्हें माफ कर दे तो तुम दुनिया वालों को माफ कर दो अल्लाह तुम्हें है ना। अल्लाह ने कितनी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है कितनी मर्तबा आता है दुनिया वालों पर रहम करो अल्लाह तुम पर रहम करेगा दुनिया वालों को दो अल्लाह तुमको अता करेगा तुम लोगों की सतरपोशी करो अल्लाह तुम्हारी पर्दापोशी करेगा तुम लोगों को माफ करो अल्लाह तुमको माफ करेगा। क्या तुम्हें नहीं पसंद कि अल्लाह तुम्हें माफ कर दे तो तुम भी क्या कर दो दरगुजर कर दो माफ कर दो और अल्लाह तो बड़ा बख्शने वाला बड़ा रहम फरमाने मतलब अपने बारे में सोचो ना कि तुम्हारा रब क्या तुम्हें बख्शता नहीं है क्या तुम पर रहम नहीं करता कितनी तुम नाफरमानियां करते हो और अल्लाह सुभान व तआला क्या करता रहता है दरगुजर करता रहता है। तो उसी तरह तुम भी क्या कर दो उनसे हाँ दरगुजर कर दो। इन्नल्लज़ीना यरमूना अल-मुहसनातिल ग़ाफिलातिल मुमिनाति लुइनु फिद-दुनिया वल-आखिरति वलहुम अज़ाबुन अज़ीम يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين إن الذين إن بيشك الذين بولو جو يرمونا يا وہ وعنو سب رما سٹوننگ کرتے ہیں تہمت لگاتے ہیں یہاں بہتان لگاتے ہیں बेशक वो लोग जो वो सब तोहमत लगाते हैं बहुतान लगाते हैं अल मुहसिनातिन पाक दामन औरतों पर अल गाफिलातिन गाफिलातिन यानी कि जो इस बात को जानती तक नहीं जो इन तमाम चीजों से वाकफियत भी नहीं रखती अल मुमिनातिन मोमिन औरतों पर लुइनू बावलिफ सब उन सब पर लाइनून लानत और लुइनू आ रहा है लाम के ऊपर पेश है इनके नीचे जेर है तो ये पैसिव है मजहूल है लानत कर दी गई फिर दुनिया दुनिया में वल आखिरा और आखिरत में दोनों जगह पर लानत कर दी गई उन सब पर लानत कर दी गई बेशक वो लोग जो तोहमते लगाते हैं ऐब ऐब तरह यानी कि बोहतान लगाते हैं पाक दामन गाफिल औरतों पर मोमिनात पर ईमान वाली औरतों पर लानत कर दी गई उन सब पर दुनिया में भी और आखिरत में भी और उनके लिए अजाबुल अजीम बड़ा अजाब है। यौम तशहदु अलैहिम यौम जिस दिन तशहदु गवाही देंगे मतलब गवाह बन जाएंगे अलैहिम उन पर यानी उनके खिलाफ अगेंस्ट देम ठीक है जिस दिन गवाह बन जाएंगे उन पर या उनके खिलाफ अल सीनतुहुम उनकी जबाने लाम सीन नून लिसान का प्लूरल है अल सीना अल सीनतुन यानी उनकी जबाने उनके खिलाफ गवाही देंगी वो अईदीहिम और उनके हाथ उनके खिलाफ गवाही देंगे वो अर्जुलिहिम और उनके पैर उनके खिलाफ गवाही देंगे बिमा कानू यामलून उसके जो वो सब थे यामलून वो सब अमल कर रहे थे वो उसकी गवाही देंगे यौमा इज़न उस दिन युवफ्फीहिमुल्लाह युवफ्फी वफा कर देगा पूरा दे देगा हम उनको अल्लाहु अल्लाह
दीनहुमुल हक, दीनहुम उनका दीन, दीने हक उनको अदा कर देगा, दे देगा, उस दिन पूरा पूरा दे देगा उन्हें अल्लाह बदला उनका दुरुस्त। अच्छा यहाँ पर युवफ्फीहिमुल्लाह उनका, उनको अल्लाह दे देगा, दीन का यहाँ पर तर्जुमा लिखा है बदला, ठीक है, उनका बदला दे देगा, अलहक जो जायज था, जो उन्होंने कमाया था, जो दुरुस्त बदला था वो उनको दे देगा। वह या आलमूना वा, और या वो वा उन सब इल्म रख लेंगे, जान लेंगे, और उन सबको खबर हो जाएगी अन अल्लाह के, अल्लाह हुवल हक्कुल मुबीन, अल्लाह ही वो क्या है हाँ असच्चा क्या है हक है जाहिर करने वाला, अल हुवल हक्कुल मुबीन वही हक है जाहिर करने वाला, ठीक है। अब यहाँ पर क्या फरमाया गया, मुबीन आया ना, मुबीन यानी द एक्सपोजर, मतलब वो क्लियर क्लियर, हाँ क्लियर, सच्चा और क्लियर का किस तरह से, एक मिनट इसके और भी हम तर्जुमे देख के बताते हैं आप लोगों को। मैनिफेस्ट आ जाएगा 25, हाँ मैनिफेस्ट ही आएगा बराबर। जस्ट हाँ हम बताते हैं क्या है एक्चुअली में इसका वाजे, हाँ वाजे भी ले सकते हैं लेकिन तर्जुमा वैसे फिट नहीं होएगा ना उसमें यहाँ पर। हाँ बेशक अल्लाह वही है हक को जाहिर कर देने वाला, सच को सच साबित कर देने वाला, तो यहाँ पर जाहिर कर देने वाले के ही तर्जुमे में लिया गया है, बिकॉज इट इज इन रिलेशन विद अल्लाह, ठीक है, वही जाहिर करने वाला है, ठीक है। चले यानी मुबीन अगर किसी इन एनिमेट चीज के लिए आएगा, ऐसी चीजों के लिए आएगा जो कि अल्लाह के अलावा है, तो वो खुद जाहिर हो रही है, लेकिन जब अल्लाह के लिए आएगा तो जाहिर करने वाले के तर्जुमे में आता। बारकल्लाहु फीकुम, अल्लाह मजीद फजीद, ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ठीक है। तो अल्लाह सुबहान तआला क्या फरमा रहे हैं कि बेशक जो लोग क्या करते हैं पाक दामन औरतों पर जो कि मोमिनात है, उनको इस बात की खबर तक नहीं है कि बहुत सारी चीजों के बारे में वो कुछ जानती तक नहीं है, तो अल्लाह सुबहान तआला ने ऐसे लोगों पर दुनिया और आखिरत में लानत कर दी है और उनके लिए बड़ा अजाब है। उस दिन क्या होने वाला है कि हर इंसान का के जो आज़ाए बदनियां हैं उनकी जबाने, उनके हाथ, उनके पैर उनके खिलाफ गवाही देंगे जो उन्होंने अमल किया। देखिए यहाँ पर वो हमारे हुक्म के ताबे हैं सारे आज़ा, ये अभी रिपेल नहीं कर सकते, ये अपना अपना दिफा नहीं कर सकते अभी कि तुम गलत काम कर रहे हो, डोंट डू दिस, वो रोक नहीं सकते, लेकिन कयामत के दिन ये गवाह बनते जा रहे हैं, हर हाथ पैर, हमने किस काम के लिए इस हाथ को यूज किया, इस पैर को किस काम के लिए यूज किया, आंखों को कहाँ पर लगा दिया, तो ये सारी चीजें क्या बन जाएंगी उस दिन, हमारे खिलाफ गवाही देने वाली बन जाएंगी, जो भी हमने अमल किया था तो वो बदन के आज़ा भी क्या करेंगे हमारे खिलाफ गवाही देंगे। उस दिन अल्लाह क्या कर देगा, पूरा पूरा उनको बदला दे देगा, मतलब दुरुस्त बदला, यानी कि जो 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 जिसका हक है, जो जिसने कमाई की उसके मुताबिक उसको बदला दे दिया जाएगा, और जान लेंगे वो लोग के अल्लाह हक को जाहिर करने वाला है। अब जरूरी तो नहीं है कि हर हर औरत का मामला हजरत आयशा जैसा हो, बहुत सारी औरतें हैं जिनके ऊपर तोहमत लगा दी जाती है जिंदगी भर, वो क्या है एक, हाँ उनको क्लीन चिट मिल ही नहीं पाती कभी भी, तो अब वो क्या हो गई, कयामत में अल्लाह सुबहान तआला जब तो जाहिर करेगा उनको कि हक क्या हो गया, एक्सपोज होगा उस दिन। दुनिया देखिए अल्लाह सुबहान तआला ने आखिरत रखी ही इसलिए कि जो मजलूम मजलूम जुल्म के साथ मर जाए, और जो जालिम जुल्म करते करते मर जाए और उसको कोई मतलब ना मिले, यानी कि मजलूम को अल्लाह सुबहान तआला कोई इंसाफ दुनिया में नहीं दे रहा है, और जालिम जो है जबर कर करके अपने आयुष दुनिया गुजार के चला जा रहा है, तो एक दिन तो ऐसा होना चाहिए ना जो जिसने जो किया है उस चीज को भुगते, तो अल्लाह सुबहान तआला ने उसी उसको बनाया यौम शाहिद बना दिया कि उस दिन हर किसी को क्या मिल जाएगा, जो उसने किया उसको वो सारी चीज उसके ऊपर जाहिर भी हो जाएगी और उसको पूरा पूरा उसका दुरुस्त बदला दे दिया जाएगा। तो दीन के तीन तर्जुमे हैं, एक होता है रिलीजन यानी हाँ तरीका, रिलीजन, एक होता है मजहब, एक होता है तरीका वे, और दीन का एक तर्जुमा होता है जजमेंट जो कि हम पढ़ते हैं, है ना।
यौमिद्दीन, सूरह फातिहा में पढ़ते हैं दैट इज फॉर जजमेंट, यानी के बदला, रिवॉर्ड, बदला। चले रिपीट करें सारी आयतें, 1 2 3 4। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, आयत नंबर 26। الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. الخبيثات देखे आतु और आती आएगा तो फीमेल के लिए होगा, मुना और ईना आएगा तो मेल के लिए होगा, तो यहाँ पर फीमेल की बात हो रही है। الخبيثاتو खबीस औरतें, नापाक औरतें, ली लिए हैं, खबीसीना नापाक मर्दों के लिए, नापाक औरतें नापाक मर्दों के लिए हैं। वल खबीसूना, देखिए ऊना आ गया और यहाँ पर ईना आ गया, ठीक है, आतू आ गया, यहाँ पर आती आ गया, तो चारों कॉम्बिनेशन आ गए। आतुन और आतिन आ जाएगा फीमेल का प्लूरल है, ईना और ऊना आ जाएगा तो मेल का प्लूरल, ठीक है, जमा है, जमा का सीगा है, सिंगुलर नहीं है ये। खबीस का प्लूरल है खबीसूना, खबीसतुन का प्लूरल है, जैसे हम मुस्लिमतुन बोलते हैं ना एक फीमेल मुस्लिम को, वैसे खबीसतुन फीमेल खबीसा और खबीसातुन उसका प्लूरल हो जाएगा। अल खबीसातु फीमेल, यानी के खबीस औरतें खबीस मर्दों के लिए हैं, यानी नापाक औरतें नापाक मर्दों के लिए हैं। वल खबीसूना, ऊना आ गया, हाँ, नापाक मर्द नापाक औरतों के लिए। वत्वय्यिबातु, हाँ, पाक औरतें, लित्वय्यिबीना पाक मर्दों के लिए हैं, वत्वय्यिबूना और पाक मर्द पाक औरतों के लिए हैं। उलाइका, यही लोग, मुबर्रऊना वो सब मुबर्रा हैं, पाक है, मिम्मा उससे जो, यकूलूना वो सब कहते हैं, लहुम उनके लिए, मगफिरतुन मगफिरत है, वरिस्कुन करीम और करीम रिस्क है, पाक रिस्क है, तकरीम वाला इज्जत वाला रिस्क है। नापाक औरतें नापाक मर्दों के लिए है और नापाक मर्द नापाक औरतों के लिए है, पाक औरतें पाक मर्दों के लिए हैं और पाक मर्द पाक औरतों के लिए हैं, यही लोग हैं वो सब मुबर्रा हैं, यानी पाक हैं, उससे जो वो सब कहते हैं उनके लिए मगफिरत है और तकरीम वाला यानी के इज्जत वाला रिस्क है। अब देखें यहाँ पर जैसे अभी हमने पढ़ा था अज़ानियातुलिज़ानी, यानी के जानी सॉरी जानी मर्द और जानी औरतें ईमान वाले उनसे निकाना करें, यानी उनको भी तो एहसास हो कि कितना बड़ा जुर्म करके बैठे, उनको भी तो कुछ अपने साथ फील होना चाहिए कि हमें सोशली बॉयकॉट कर दिया गया क्योंकि हमने इतना घिनौना गुनाह किया है कि उन लोगों की नजर में वो चीज आम होनी चाहिए कि इस चीज की इतनी बड़ी सजा है कि लोग हमें एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं, ठीक है। तो उसी तरह अल्लाह सुबहान तआला ने यहाँ पर फरमाया कि जो जैसा होता है ना, जो लाइक माइंडेड पीपल जो होते हैं ना, वो एक ही जगह जमा होते हैं। अब यहाँ पर क्या फरमाया कि जो खबीस औरतें होंगी वो खबीस मर्दों के लिए हैं, खबीस मर्द है खबीस मतलब ऐसे ही आपस में, जैसे पाक मर्द पाक औरतों के लिए, पाक औरतें पाक मर्दों के लिए। अब एक तो तर्जुमा ये हो गया जो बिल्कुल जाहिरी तौर पर वाज़े है, एक तर्जुमा इसमें दूसरे मुफस्सिर ने ये किया है कि जिन लोगों ने हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के ऊपर तोहमत लगाई थी वो सारे खबासत को बकने वाले हैं, वो सारे अपनी जबान से बुरी बातें निकलने वाले हैं, तो वो सारे कैसे हैं, एक ही दूसरे में से हैं। यानी जैसे जिन लोगों ने भी तोहमतें लगाई इसमें मर्द और औरतें सब शामिल थे, तो अल्लाह सुबहान तआला फरमा रहे हैं ऐसे खबीस लोग एक ही दूसरे में से हैं, वो एक दूसरे के लिए हैं, मतलब उनकी गैदरिंग एक ही साथ होती है, और पाक लोग जिन्होंने उस तोहमत को मानने से इनकार कर दिया था उनको कहा कि वो लोग पाक है, ठीक है। लेकिन इन जनरल अगर उस अब वो वाकया तो जबका था, लेकिन अब के लिए दिस इज ऑल इन जनरल के जो पाक लोग हैं वो पाक ही लोगों की सोहबतें लेते हैं। अब अल्लाह सुबहान तआला क्या फरमा रहे हैं, ऐसे लोगों को पाक कर दिया गया है जो वो बातें कहते हैं, यानी के किसी के कहने से कोई नहीं फर्क पड़ता। अल्लाह रब्बुल इज्जत को खूब पता है, वो खूब जानता है कि किसने क्या गुनाह किया है, और हर किसी का जो है ना पूरा जो पंचनामा है अल्लाह के पास पूरा मौजूद है। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला क्या फरमा रहे हैं कि ऐसे लोगों के लिए मगफिरत है जिन्होंने उन बातों से परहेज किया, जिन्होंने पाक दामन औरतों पर तोहमतें लगाने से परहेज की, और खासकर हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के ऊपर,
और रिस्कुन करीम है, यानी कि जो जन्नत में मेहमान नवाजी होगी, जो जन्नत का रिस्क होगा उसे कहा गया है रिस्कुन। तो वहां पर अल्लाह सुब्हानहु व तआला उनको मगफिरत भी अता करेंगे और साथ साथ उनके लिए रिस्कुन करीम भी है। नहीं नहीं, वो दैट इज समथिंग डिफरेंट। देखिए, ब र हमजा है इसका रूट वर्ड और उसका है ब र काफ, तो काफ नहीं है ना इसके अंदर, ठीक है। तो वहां पर काफ का आना है और यहाँ पर हमजा का है, ठीक है। तो उससे तर्जुमा तब्दील हो जाता है। चलिए रिपीट करें, एक मिनट, यहाँ पर हम इसका पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। खबीस औरतें खबीस मर्द के लायक हैं और खबीस मर्द खबीस औरतों के लायक हैं और पाक औरतें पाक मर्दों के लायक हैं, पाक मर्द पाक औरतों के लायक हैं। ऐसे पाक लोगों के मुतालिक जो कुछ बकवास बहतान बाज कर रहे हैं वो इनसे बिल्कुल बरी हैं, इनके लिए बख्शिश है और इज्जत वाली रोजी है। इसका एक मफहूम तो यही बयान किया गया है जो तर्जुमे में आ गया, दूसरे मानी इसके हैं कि नापाक बातें नापाक मर्दों के लिए और नापाक है ना, जो नापाक बातें ही अपने मुंह से निकालते हैं, यानी कि जो जिसकी वजह जो जैसी उसमें ढला हुआ होता है ना उसके जबान से आप वैसी ही बातें सुनेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या फरमा दिया गया कि नापाक बातें नापाक मर्दों के लिए और नापाक मर्द नापाक बातों के लिए है, उसी तरह पाकीजा मर्द और औरत, ठीक है, और पाकीजा बातें पाकीजा मर्दों और औरतों के लिए है और पाकीजा मर्द पाकीजा बातों के लिए है। और मतलब ये होगा कि नापाक बातें वही मर्द औरत करते हैं जो नापाक हैं, यानी उनके ही वजह में वो चीज मौजूद है, इसीलिए जो अंदर होता है वही बाहर निकलता है, ठीक है। तो अल्लाह सुब्हान व तआला यहाँ पर क्या फरमा रहे हैं, खबीस लोग खबीसों के लिए हैं, पाक लोग पाक लोगों के लिए हैं, और जो वो बातें कह रहे हैं वो सब इनसे बरी हैं, उनके ऊपर उसकी कोई जिम्मेदारी नहीं है, अल्लाह खूब जानता है। और जो जिन लोगों ने इन बातों से परहेज किया, जो पाकीजा लोग हैं, उनके लिए मगफिरत है और इज्जत वाला रिस्क है। चले रिपीट कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 27। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन गैरा बुयूतिकुम हत्ता तस्तअनिसू वतुसल्लिमू अला अहलिहा ज़ालिकुम खैरुन लकुम लअल्लकुम तज़क्करून فَإِن لَّمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا فَلَا تَدْخُلُوهَا حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ وَإِن قِيلَ لَكُمْ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَى لَكُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ لَّيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَدْخُلُوا بُيُوتًا غَيْرَ مَسْكُونَةٍ فِيهَا مَتَاعٌ لَّكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا تَكْتُمُونَ। ठीक है, यहाँ तक पहले हम लेते हैं। अब देखें, बात सारी चल रही थी जिना के मुताल्लिक, अब यहाँ पर घरों के आदाब बताए जा रहे हैं। क्यों बताए जा रहे हैं? ताकि क्या कहा अल्लाह ने कि जिना के करीब भी मत बटो, तो उसकी रोकथाम के लिए अल्लाह सुबहान तआला आदाब बता रहे हैं कि किस तरह से तुमने घरों के अंदर दाखिल होना है। आयत नंबर 27, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, ए वो लोग जो ईमान लाए हो, ए ईमान वालो, ला तदखुलु, ला नहीं ता तुम, वावलिफ सब दखला दाखिल हो, नहीं तुम सब दाखिल हो, बुयूतन घर में, गैरा बुयूतिकुम तुम्हारे घरों के सिवा, अपने घरों के सिवा दूसरे घरों में दाखिल ना हो, हत्ता यहाँ तक के, तस्तअनिसु ता तुम, वावलिफ सब उन्स सीनता चाहो, यानी के तुम इजाजत मांगो, इंस का मतलब है इजाजत, तुम सब इजाजत सीन का मांग लो चाहो। देखिए हम पढ़ते हैं ना इस्तगफरा वइन फरा, गफरा का मतलब होता है मगफिरत और सीनता का मतलब होता है चाहना। नस्तईन हमने पढ़ा, इया का नअबुदु व इया का नस्तईन, ऐन या नून मतलब मदद और सीनता मतलब चाहना। तो सीनता का मतलब होता है यहाँ पर टू आस्क, टू सीक, मांगना चाहना तलब करना, ता तुम वावलिफ सब उन्स यानी इजाजत सीनता मांग लो, यहाँ तक के तुम सब इजाजत मांग लो, वह तुसल्लिमु वा तुम वावली सब सल्लमा सलाम कर लो, अला अहलिहा उसके अहल को, उसके रहने वालों को, उन घरों में रहने वालों को, ज़ालिकुम खैरुन लकुम, ज़ालिकुम ये खैरुन लकुम खैर बेहतर है, लकुम तुम्हारे लिए, लअल्ला शायद के कुम तुम सब तज़क्करून तुम सब नसीहत हासिल करो,
ताकि तुम सब नसीहत हासिल करो। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, नहीं तुम सब दाखिल हो घरों में तुम्हारे घरों के सिवा, तुम्हारे घरों के अलावा, यहाँ तक कि तुम सब इजाजत तलब कर लो और तुम सब सलाम कर लो उसके रहने वालों को, यानी उस घर में रहने वालों को। ये बेहतर है तुम्हारे लिए ताकि तुम सब नसीहत हासिल करो। इन लम, आयत नंबर 28, इन लम फिर इन अगर लम नहीं तजीदू ता तुम वावले सब वजदा पाओ, फिर अगर नहीं तुम सब पाओ फी हा उसमें, यहाँ की जमीर जा रही है बुयूत के तरफ, घर की तरफ, ठीक है, उसमें यानी उन घरों में, अहदन किसी एक को भी, फला तदखुलूहा फा फिर ला नहीं ता तुम वाओ सब दखला दाखिल हो हा उसमें उन घरों में, हा की जमीर बुयूतन की तरफ है, फिर नहीं तुम सब दाखिल हो उसमें, हत्ता यहाँ तक के युजना लकुम, युजना हमजा जाल नून, इज्न इज्न यानी इजाजत, और युजना इस पैसिव इजाजत दे दी जाए लकुम तुमको, ठीक है, या के ऊपर पेश है, जाल के ऊपर जबर है, पेश और जबर जब मुजारे में कॉम्बिनेशन मिलता है प्रेजेंट टेंस में तो वो इजाजत दे दी जाए, इजाजत दे दी जाए उल्टा तर्जुमा हो रहा है, फिर अगर नहीं तुम सब पाओ उसमें किसी एक को भी तो नहीं तुम सब दाखिल हो उस घर उसमें यानी घरों में, यहाँ तक कि इजाजत दे दी जाए लकुम तुमको, तुम्हारे लिए या तुमको, व इन कीला लकुम, व और इन अगर, कौला का पैसिव है कीला, कौला मतलब कहा, कीला मतलब कहा गया, ठीक है, व इन लम व इन कीला व और इन अगर कीला कहा जाए लकुम तुम्हारे लिए तुमसे, इरजीऊ तुम सब लौट जाओ, पर जीऊ फा फिर रजा लौट जाओ वावलिक तुम सब, और अगर कहा जाए तुमसे कि तुम लौट जाओ तो लौट जाओ तुम सब, हुआ अजगा लकुम, हुआ वो अजगा इज ऑन द पैटर्न ऑफ अफअल, ज्यादा पाकीजगी के नजदीक है, ज्यादा बेहतर है, ज्यादा पाकीजा है लकुम तुम्हारे लिए, वल्लाहु बिमा तअमलूना व और अल्लाहु अल्लाह बिमा उसको जो तअमलूना तुम सब अमल करते हो, अलीम खूब जानने वाला है। फिर अगर नहीं तुम सब पाओ उसमें उन घरों में किसी एक को तो नहीं तुम सब दाखिल हो उसमें, यहाँ तक के इजाजत दे दी जाए तुमको, और अगर कह दिया जाए तुम्हारे लिए या तुमसे कि तुम चले जाओ, तुम सब चले जाओ तो तुम लौट जाओ, ये ज्यादा पाकीजा है तुम्हारे लिए और अल्लाह उसको जो तुम सब अमल कर रहे हो उसे जानने वाला है। लैसा अलैकुम जुनाहन, लैसा नहीं अलैकुम तुम पर, जुनाहन कोई गुना नहीं है तुम पर कोई गुना, अन के ता तुम वावलि सब दखला दाखिल हो जाओ, कि तुम दाखिल हो जाओ बुयूतन घरों में, गैरा मस्कूनतिन फीहा, गैरा नहीं है मस्कूनतन कोई सुकूनत रखता कोई रहता है, फीहा उसमें, मताउन लकुम और तुम्हारा तुम्हारे लिए सामान है उसमें, तुम्हारा उसमें कोई सामान रखा हुआ है और उसमें कोई रहता नहीं है तो तुम उसमें क्या हो जाओ, दाखिल हो जाओ, मताउन सामान है लकुम तुम्हारे लिए या तुम्हारा, वल्लाहु और अल्लाह यालमु वो जानता है, मा तुबदूना मा जो ता तुम वाव नून सब बदा यानी कि तुम जो कुछ जाहिर करते हो उसे अल्लाह जानता है, वमा और जो तख्तुमून ता तुम वाव नून सब कतमा जो तुम छुपाते हो उसे भी अल्लाह सुभान व तआला खूब जानता है। ठीक है, ये भी इसी के कॉन्टेक्स्ट में हम ले लेते हैं। कुल आप फरमा दीजिए, लिल मुमिनीना ईमान वालों के लिए, या गुद्दू या वो वावलिव सब गुद्दू वो नीची रखे पस्त रखे, मिन अबसारिहिम उनकी बसारतों को उनकी आंखों को, और आप फरमा दीजिए मोमिनों के ईमान वालों के लिए, ईमान वालों को, या वो वावलिव सब गुद्दू वो नीचे रखे पस्त रखे, मिन अबसारिहिम उनकी आंखों को, वयहफजू व और या वो वावले सब हफजा हिफाजत करे, फुरूजहुम उनके शर्मगाहों की, देयर प्राइवेट पार्ट्स, जालिका ये अज़का लहुम, जालिका ये अज़का ज्यादा पाकीज़ा है लहुम उनके लिए, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह खबीरुम खूब खबर रखता है, बीमा उसकी जो यस्नाउन वो सब जो कहते हैं, वो सब जो सना जो करते हैं। अब यहाँ से देख रहे हैं आप लगातार अल्लाह सुबहान तआला घरों के आदाब बता रहे हैं। सबसे पहला हुक्म क्या है कि जो तुम्हारे घर नहीं है,
तुम्हारे घर है तो तुम कभी भी लॉक खोलो, कैसे भी चले जाओगे, कोई तुम्हें इजाजत देने की जरूरत नहीं। लेकिन जब तुम किसी गैर के घर में जा रहे हो जो कि तुम्हारा अपना घर नहीं है, जिस पर तुम्हारी मिल्कियत नहीं है, तो उन घरों में तुम्हें जाने से पहले इजाजत लेनी होगी। इजाजत लेने का क्या तरीका है कि तुम सलाम करोगे, 3 मरतबा तुम सलाम करोगे, 3 मरतबा में अगर कोई जवाब नहीं आता है तो फिर तुम क्या करोगे, लौट जाओगे। ठीक है, आला आहलिया उसके रहने वालों को तुम सलाम करो और इजाजत लेने के बाद दाखिल हो जाओ, ये बेहतर है तुम्हारे लिए, ताकि तुम क्या हो जाओ, नसीहत हासिल करो। अब से फॉर एग्जाम्पल उस घर में नामहरम औरतें रहती और कोई नहीं रहता, और वो इजाजत नहीं, तुम्हारा तुमको जिन मर्दों से काम है वो अभी कहीं बाहर है, किसी काम से निकले हुए हैं, तो अगर तुम ऐसे ही दाखिल होते चले जाओगे किसी के भी घर में, तो क्या है, तुम्हारी नजरों की पाकीजगी खत्म हो जाएगी। मतलब कितना ज्यादा वो हो गया ना कि हम अल्लाह सुबहान तआला एक तरफ कह रहा है कि तुम जिना के करीब भी ना जाओ, और जब जहां पर दो शख्स अकेले हो जो कि ना महरम हो, और तीसरा उसमें कौन हो जाता है, शैतान हो जाता है। तो इसीलिए फरमाया गया कि जब तुम गैरों के घरों में दाखिल होते हो तो इजाजत तलब करना क्या है, फर्ज है, क्योंकि ये सारी सूरे ही फर्ज है। ठीक है, और तुम सलाम कर लो उसके घर वाले को, ये ज्यादा बेहतर है, ताकि तुम नसीहत हासिल करो। फिर अगर तुम नहीं पाते उनके अंदर कोई, यानी कि कोई रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, कोई मतलब जवाब नहीं आ रहा है, तो तुम नहीं दाखिल हो सकते उस घर में कि भाई कोई नहीं है तो हम दाखिल हो जाए, यहाँ तक कि तुम्हें इजाजत दे दी जाए। इसका क्या मतलब है, इजाजत ना दी जाए तो फिर तुमने क्या करना है, लौट जाना है। और अगर तुम्हें घर में से कह दिया जाए कि नहीं वो घर में नहीं है, तो तुमने क्या करना है, नहीं मैं बैठ जाता हूँ इंतजार कर लेता हूँ, नहीं तुमने चले जाना है। ठीक है, और अगर कह दिया जाए कि लौट जाओ तो लौट जाओ, फिर इसमें बुरा नहीं मानना है, क्योंकि ये घरों के आदाब है। चलो वो बात अलग है कि कोई बहुत दूर से आया है, बोले मैं दिल्ली से आया मुंबई, तो बोले जाओ करते, तो अब वो दिल्ली तो लौट कर नहीं जाएगा डेफिनेटली, अब वहां पर एहतियात करनी पड़ेगी, फिर पर्दे की पाबंदी, वो जो हम आगे पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो यहाँ पर क्या है कि लोग खल्त मल्त ना हो, मर्द और जन का इख्तलात ना हो, उसके परहेज के लिए अल्लाह सुबहान तआला ये आदाब बता रहे हैं घरों के, कि अगर कह दिया जाए कि लौट जाओ तो लौट जाओ, ये पाकीजगी के करीब तर है तुम्हारे लिए, अगर उस, और अल्लाह खूब जानता है जो तुम अमल करते हो, नहीं है तुम पर कोई गुनाह अगर तुम दाखिल हो जाओ ऐसे घरों में जैसे जहाँ कोई नहीं रहता। से फॉर एग्जाम्पल कोई मेहमान आया है और उसने गोडाउन में क्या किया, अपना सामान रखा हुआ है ना, अब मुझे सामान लेना, तो मैं बार बार घर वालों को, मैं सामान लेने जाऊं अपना, मैं सामान ले, बार बार हम उनको इरिटेट तो नहीं करेंगे, तो ऐसी जगह जहाँ कोई नहीं रहता, गोडाउन वगैरह जहाँ पर तुम्हारा सामान रखा हुआ है, तो वहां पर तुम क्या कर सकते हो, बिला इजाजत भी दाखिल हो सकते हो। नहीं है तुम पर कोई हर्ज के तुम दाखिल हो जाओ ऐसे घरों में जहाँ कोई रहता ना हो, उसमें तुम्हारे लिए सामान है या तुम्हारा सामान है, और अल्लाह जानता है जो तुम जाहिर करते हो, जो तुम छुपाते हो, यानी अल्लाह तुम्हारी नियतों से बखूबी वाकिफ है। आप फरमा दीजिए ईमान वालों से, अब यहाँ पर ईमान वालों में मर्द और औरत दोनों आ गए। यहाँ पर ईना, जब देखें याद रखें कि जब दो चीजें कंबाइन होती है ना, मेल फीमेल, तो उसको अलग अलग माना जाएगा, जब सिर्फ मेल होगा तो उसमें मेल फीमेल इंक्लूसिव होगी। ठीक है, यहाँ पर ईना आ गया, तो अब आप कहेंगे ये सिर्फ ईमान वाले मर्दों को कहा गया कि अपनी निगाहें नीची रखो, नहीं। ठीक है, तो अगर एक मिनट, आई जस्ट चेक वेदर इट इज फॉर, हाँ चले अलग से है, तो ये यहाँ पर सिर्फ ईमान वाले मर्दों के लिए है। ठीक है, अब नेक्स्ट आयत में आ रहा है ईमान वाली औरतों के लिए, आप फरमा दीजिए ईमान वाले मर्दों को कि वो अपनी निगाहों को नीचा रखें, यानी दे शुड लोअर देयर गेज, और अलोंग विथ दे शुड प्रोटेक्ट देयर प्राइवेट पार्ट्स, यानी कि अपनी निगाहों को नीचे रखो और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो, ये तुम्हारे लिए बेहतर है, बेशक अल्लाह खूब जानता है जो तुम करते हो। यानी कि दो चीजें बताई गई निगाहों की, देखे इंसान बहुत ज्यादा किसी, अल्लाह सुबहान तआला ने ये नेचुरल अट्रैक्शन रखा हुआ है अपोजिट जेंडर की तरफ, तो सबसे पहली चीज जो होती है क्या करती है, जो निगाह होती है वही करती है ना, खराब करती है, मतलब जहन तक गलत चीज आने का सबसे पहला जरिया निगाह है। ठीक है, अगर एक औरत कुछ भी नहीं बोल रही है और ना महरम उसको देख रहा है, तो उससे भी उसके अंदर अट्रैक्शन और शहवत और कुछ ना कुछ बात जहन में आ सकती है, तो इसीलिए कहा गया कि जितना हो सके अपनी निगाहों की हिफाजत करो, जितना ज्यादा निगाहों की हिफाजत की जाएगी उतना दिल जो होगा वो पाकीजा रहेगा, और जितना दिल पाकीजा होगा उतना कुरान की लज्जत, ईमान की लज्जत और ईमान की हलावत दिल में आएगी, तो इसीलिए निगाहों की पाकी सबसे ज्यादा अहमियत की हामिल है, और अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो,
ये ज्यादा पाकीजगी के करीब तर है और बेशक अल्लाह खूब जानता है जो वो करते हैं। चल रिपीट कर लें विदाउट रेसिटेशन। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ بٹ اٹ از ویری ایزی کیونکہ ہم لوگ سارے ورڈز پہلے پڑھ چکے ہیں وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن ولا يبدین زینتهن الا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جیوبهن وقل و اور کل آپ فرما دیجئے للمؤمنات مومن عورتوں کے لیے۔ اب دیکھیں یہاں پر آیت نمبر 31 میں اللہ سبحانہ وتعالی مومن عورتوں کے لیے الگ سے بیان کر رہے ہیں اور 30 آیت نمبر 30 میں مومن مردوں کے لیے الگ سے بیان کیا ہے۔ اگر یہ آیت ان کیس نہ ہوتی تو وہاں پر مومن مردوں میں مومن عورتیں خود بخود شامل ہو جاتی۔ ٹھیک ہے وَقُلْ اور فرما دیجئے للمؤمناتی آتی آ گیا نا یعنی مومن عورتیں پلورل بھی ہو گیا جمع بھی ہو گیا اور ساتھ میں فیمیل بھی ہو گیا۔ آپ فرما دیجئے مومن عورتوں کے لیے یغضضن وہ عورتیں نیچی رکھے من ابصارهن ان کی آنکھوں کو ان کی نظروں کو نیچا رکھے ویحفظن اور یا وہ نون سب حافظہ حفاظت کریں فروجہن ان کے شرمگاہوں کی۔ ہم آ گیا تو میل کے لیے ہن آ گیا تو فیمیل کے لیے ان کی شرمگاہوں کی ولا اور نہیں یبدینا یا وہ نون سب بدعا ظاہر کرے زینتہن ان کی زینتوں کو الا سوائے ما ظہرا جو ظاہر ہو جائے منہا اس میں سے ولیضربنا و اور لام پھر سکون ہے چاہیے کہ اور چاہیے کہ وہ یضربنا کہ وہ ضربا کا مطلب ہوتا ہے مارنا بٹ دس از فور दुपट्टों के लिए है ओढ़ने के लिए है तो यहाँ पर इस टू कवर हाँ ढाकना बगल दे देना जैसे वो लपेटते हैं ना लपेटना। ठीक है वह और लाम के ऊपर सुकून या वो नून सब और वो सब औरतें और चाहिए कि वो औरतें ज़रबा यानी कि ढांप ले या लपेट ले भी खुमूरहिन खुमूर उनके थिमार को उन ओढ़नी को थिमार कहा जाता है ओढ़नी को جیبن کہا جاتا ہے ایکچولی میں اگر اس کا اصل ترجمہ دیکھا جائے جیبن تو سینے کی بات ہے دس پارٹ خموری ہننا ان کی اوڑھنیوں کو علی جیوب ہننا ان کے سینوں پر وہ ظاہر نہ کرے ان کی زینت کو سوائے جو ظاہر ہو جائے اس میں سے اور چاہیے کہ وہ ڈھانپے رکھے ان کی اوڑھنیوں سے ان کے سینوں کو ان کے مطلب جو سامنے کا حصہ ہے اس کو۔ یہاں پر کیا لکھا ہے اس کے لیے ورڈ کچھ لکھا ہے اس میں سینے ہی لکھا ہے نا چلیں ٹھیک ہے اپنے سینوں کو چلیں۔ ولا یبدین زینتہن اور لا نہیں یبدین یا وہ نون سب وہ عورتیں سب بدعا ظاہر کرے زینتہن ان کی زینتیں ان کے بناؤ سنگار الا سوائے لبعولتہن ان کے شوہروں کے لیے۔ اب با عین لام بعل کا مطلب ہوتا ہے بالا بلند بالا اعلیٰ تو اس سے بنا ہے بعل یعنی شوہر۔ ٹھیک ہے تو بالا کیونکہ عورت سے وہ سپیریئر ہے نا سپیریئر ان دا سینس اللہ نے ان کو ایک درجہ عطا کیا ہے تو ان کے شوہروں پر سوائے ان کے شوہروں کے لیے اور نہیں وہ ظاہر کرے ان کی زینتیں سوائے ان کے شوہروں پر او یا آبائہن ان کے باپ پر۔ ٹھیک ہے اب ان کا پلورل ہے آبا ان کے باپوں پر او آبا بولتہن یا ان کے شوہروں کے باپوں پر یعنی کہ سسر کی بات ہو رہی ہے وہ او یا باپ آبا یعنی باپ بولا یعنی کہ شوہر ہننا ان کے شوہروں کے باپ پر یعنی کہ اصل باپ اور سسر۔ ٹھیک ہے او ابنائہن او یا ابنا ابن کا پلورل ہے ابنا یعنی ان کے بیٹوں پر او ابنا بولتہن او یا ابنا بیٹے بولتہن ان کے شوہروں کے بیٹوں پر یعنی اپنے شوہروں کے بیٹوں پر بھی اور خود کے اپنے بیٹوں پر بھی وہ اپنی زینتیں ظاہر کر سکتی ہیں۔ او اخوانہن او یا اخوان اخن کا پلورل ہے اخوان ان کے بھائیوں پر او بنی اخوانہن او یا بنی بنی یعنی اولادیں بیٹے
ठीक है, हम बार बार पढ़ते हैं ना, बनी इसराइल, इसराइल के बेटे, नस्ले औलादे, बनी यानी बेटे, इख्वानिहिन्ना उनके भाइयों पर, औ बनी अखवातिहिन्ना उनकी बहनों के बेटे, अखुन उख्तुन, अखुन यानी भाई, उख्तुन यानी बहन, तो हाँ भतीजा और भांजा, ठीक है। औ निसाइहिन्ना, औ या निसाइहिन्ना उनकी औरतों पर, यानी जो मेल जोल की औरतें आती जाती ना पड़ोस वगैरह में से, उनकी औरतों पर जिनको वो जानती हैं, औ मा मलकत, औ या मा जो मलकत मिल्कियत है, अईमानुहुन्ना उनके दाएं हाथ, जो जिनके वो मालिक हैं, उनके दाएं हाथ यानी के जो उनके गुलाम वगैरह है, जो उनके सर्वेंट वगैरह है, अवित तबीईना गैरी उलिल इरबाती, औ या अताबीईना, अताबीईना इसमें क्या लिखा हुआ है, इस कवर्ड यहाँ पर जबरदस्त लिखा हुआ है, ताबीईना, चले ठीक है, औ या अताबीईना यानी के जो गुलाम वगैरह होते हैं, जो सर्वेंट्स वगैरह होते हैं, गैरी उलिल इरबाती, गैरी नहीं, उलिल इरबाती जो नहीं, मतलब इरबा या रबा, ख्वाहिश ना रखने वाले, ठीक है, गैरी नहीं है, उलिल इरबा ख्वाहिश ना रखने वाले, शहवत ना रखने वाले, सोते ना जो बहुत बूढ़े हो चुके हैं या अभी बहुत छोटे हैं, तो उन मतलब वो मर्द जो के उनके अंदर से अभी शहवत का जो मादा था वो पूरी तरह से खत्म हो गया है, अवित ताबीना या वो गुलाम या वो ताबीन गैरा उलिल इरबाती जो नहीं वो क्या है शहवत रखने वाले हैं, मिनर रिजाली मर्दों में से, अवित तिफली या बच्चों में से, चाहे वो मर्दों में से हो चाहे बच्चों में से हो जिनके अंदर शहवत ना हो, यानी शहवत इन द सेंस, देखिए ऐसा होता है कि एक घर में कोई ऐसे होते थे ना, पहले मुंशी थी हमारे घर के, वैसे होता था ना, तो अब एक बच्ची को बचपन से बड़ा होते हुए देख रहे तो वो एक बाप और वैसा एक ऐसा चाचा वाचा वाला सिस्टम हो जाता है, हालांकि वो नामहरम होते हैं लेकिन फिर भी एक रिलेशनशिप ऐसा कायम हो जाता है, तो फिर उनको शहवत उस बच्चे की तरफ नहीं होती है ना, उस लड़की की तरफ, तो उन लोगों के बारे में कहा जा रहा है कि या तो वो ताबेईन है यानी वो काम करने वाले हैं, शहवत वाले नहीं है, वो शहवत नहीं रखते चाहे वो मर्दों में से हो चाहे वो बच्चों में से हो, अल्लज़ीना लम यज़हरू, या फिर वो बच्चे वो जिनका लम यज़हरू, लम नहीं यज़हरू वो उन सब पर जाहिर हुआ है, अला औरात निसाही, निसा औरतों के औरात यानी छुपाने की चीजें, औरा कहा जाता है वो चीजें जो के कवर की जाती है, जो सतर की जाती है, यानी वो चीजें जो जिससे अभी वाकिफ नहीं, अभी देखे छोटे छोटे बच्चे जिनको उनको खबर नहीं, अगर औरत का औरा भी खुलता है तो उनको ऐसे शहवत नहीं होगी उसकी तरफ, क्योंकि अभी वो उस उम्र को, शऊर की उम्र को नहीं पहुंचे, तो ऐसे बच्चे वो जो नहीं उन पर वो सब जाहिर हुआ है उन पर औरतों के औरा, औरतों के सतर पोशी की चीजें, वला यदरिबना बि अर्जुलिहिन्ना, वो अब देखें यहाँ जरबा का मतलब मारना आ रहा है, इट्स टू मतलब जैसे हम बैंग करते हुए चलते हैं ना पैरों को, वला और नहीं यदरिबना वो औरतें मारे, जरबा मारे टू हिट द ग्राउंड है ना, बि अर्जुलिहिन्ना उनके पैरों से, पैरों को पटक कर ना चले, लियुलमा ली ताके युलमा के वो पहचान लिया जाए, जान लिया जाए, यहाँ पर पैसिव है जान लिया जाए, देखिए या के ऊपर पेश है और लाम के ऊपर जबर है तो ये पैसिव है यानी के मजहूल है, ताकि जान लिया जाए, मा युक्फीना, मा जो या वो नून सब वो औरतें सब खफा या खुफिया रखते हैं, जो छुपी हुई चीजें हैं, मिन जीनतिहिन्ना उनकी जीनतों में से वो उन पर क्या हो जाए वो जाहिर हो जाए, और ना वो मारे या पटके उनके पैरों को, ताकि जान ली जाए या पहचान ली जाए जो छुपाने की चीजें हैं उनकी जीनतों में से, व तूबू इलल्लाह, वा और वावलिफ तुम सब तूबू, तौबा करो, लौटो इलल्लाही अल्लाह की तरफ, जमीयन सारे के सारे, अय्युहल मुमिनूना, अय्युहल मुमिनूना ए ईमान वालो, लअल्लकुम तुफलिहून ताके तुम सब तुफलिहून फला पा जाओ। अब यहाँ पर एक एक करके हम लेते हैं, वकुल लिल मुमिनात यगदुदना मिन अबसारिहिन्ना, अब देखिए सबसे पहला हुक्म औरतों के लिए, ये एक्चुअली मैं वी वी मस्ट कंसर्न विद दिस ना, वो मर्दों का जो है वो है,
हमें इस चीज से हमें हमारा ताल्लुक है। आप फरमाए मोमिन औरतों के लिए वो अपनी निगाहें नीची रखें, यानी जैसे हम रोड पर चल रहे हैं तो अपनी निगाहों को एटलीस्ट 45 डिग्री हमने झुका कर चलना, यानी ये भी देखते हो रास्ते में 10 लोगों को हम देख कर आए और घर पे पूरी रिपोर्टिंग हो रही है, अपनी निगाहों को नीचा रखें। फिर दूसरा, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें, मतलब जिना वगैरह से अपने आप की हिफाजत करें। वला युब्दीना ज़ीनतहुन्ना, और अपनी जीनतों को जाहिर ना करें, यानी जीनत में सारी चीजें आ जाएंगी। एक तो हमारी सबसे पहले बॉडी आ जाती है, तो उसके अंदर हर प्राइवेट पार्ट में वो चीजें भी आ गई जो हमारी सतर की है। औरतों के लिए मर्दों के मुकाबले में सतर ज्यादा है, मर्दों का सतर है ये दिस दिस नाफ से लेकर ये घुटना, ये कवर होना चाहिए। एंड फॉर औरत, औरत को तो औरा ही कहा इसलिए जाता है क्यों, सारी की सारी ढांकने वाली चीज है। तो कैसे, दिस दिस पार्ट, दिस पोर्शन, यानी बाल गैर महरमों को ना दिखे, फिर दिस दिस पोर्शन यानी यहाँ तक का, कलाही तक का, और ये गट्टे यहाँ तक का, ये औरा है औरत का, यानी ये हिस्सा जो हाथ के पंजे हैं और पैर पैर के पंजे, हाथ का आगे का फ्रंट फ्रंट एंड बैक एंड दिस फेस। तो ये क्या है, यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला फरमा रहे हैं ये औरा में नहीं आता है, क्योंकि ये अपने अपने महरमों के सामने हम लोग खोलते हैं। तो युबदीना, वो अपनी जीनतों को जाहिर ना करें इल्ला सिवाय जो जाहिर हो जाए उसमें से। अब देखें, अब ये जब हम घरों से बाहर निकलते हैं तो इसके अंदर कुछ लोगों ने यूं कहा कि नहीं, इसमें मुंह नहीं आता, चेहरा नहीं आता, तो बहुत सारे लोग कवर नहीं करते अपने चेहरे को, सिर्फ वो इतना कर लेते हैं और मुंह को नहीं कवर करते हैं। बट इसमें जाहिर हो जाए में मुंह का जिक्र हरगिज नहीं है। जाहिर हो जाने में किस चीज का जिक्र है, कि जब तुम बाहर अपने घरों से निकलती हो तो तुमने पूरा, बल्कि तुम्हें पहचानने भी नहीं आनी चाहिए, ऐसा होना चाहिए। लेकिन ऐसा होता है कि कोई औरत है जो बहुत लंबी हाइट की है, कोई औरत है जो बहुत फैट है, अब वो तो चीज वो उसको नहीं छुपा सकती ना, हाउ कैन शी, मतलब वो उस चीज को हाइड कर सकती है, वो अपनी हाइट को नहीं छुपा सकती, वो तो अल्लाह की तरफ से जाहिर कर दी गई। वो अपने मोटापे को नहीं हाइड कर सकती, वो अपने दुबलेपन को नहीं हाइड कर सकती, अलावा अजी उसके अलावा जितनी चीजें वो छुपा सकती है। तो जो खुद जाहिर हो जाए तो वो अलग बात है, उसके अलावा। अब जैसे देखिए, अभी कल ही हमने पढ़ा हजरत सफवान जो थे वो कैसे पहचान गए हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला को, बिकॉज ऑफ हर काठी, उनके जो फिजीक थी उनकी वजह से वो पहचान गए, क्योंकि वो उन्होंने उससे पहले देखा हुआ था जब पर्दे का हुक्म नहीं आया था। तो अगर ऐसे कोई फीचर्स हैं जिससे वो बात जाहिर हो जाती है तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि तुमने अपना पर्दा पूरा किया तो तुम पर कोई अल्लाह सुबहान तआला पकड़ नहीं करेंगे। अब वो अपनी जीनतें जाहिर ना करें सिवाय वो जो जाहिर हो जाए। तो इसमें फेस तो आता ही है, जब बाहर निकलो तो कवर करना है, और नहीं वो सब और सॉरी और वो सब डाले अपनी ओढ़नियों को उनके सीनों पर, यानी कि एक एक तो वो है मामला कि जो हमने शलवार कमीज पहन ली, ठीक है, उसके अलावा औरतों के लिए ओढ़नी को इजाफा किया गया क्योंकि ये औरतों की जीनत में शामिल है, और ये सारी चीजें गैर महरमों के ऊपर एक्सपोज नहीं होने चाहिए, जाकिर नहीं होनी चाहिए। तो एक एक्स्ट्रा कपड़ा डाल लिया जाए अपने सीनों पर, यानी ओढ़निया, खिमार कहा जाता है ओढ़नियों को। अब अरबों में तो रिवाज ऐसा था कि चाहे मर्द हो चाहे औरत, वो शॉल, एक किस्म की शॉल वगैरह लेते ही थे, और वो उसको एक फख्र का वो माना जाता था कि जो जिसके पास जितनी क्वालिटी वाली शॉल है, जितनी क्वालिटी वाली चादर है, तो वो उतना ही बड़ा क्या है, रिच है, और उतना ही ज्यादा ना। इसीलिए हम हदीस है ना कि अल किब्रु रिदाई, ये जो किब्र है, जो हाँ, वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की चादर है, और जो तकब्बुर करता है वो मेरी चादर खींच रहा है। यानी कि देखिए, अरब में ये कल्चर था कि जो चादरें होती थी वो जैसी जो हाई फाई लेकर पहनकर निकलते थे, कोई यमन से मंगा रहा है, कोई एक्सपोर्टेड इम्पोर्टेड, और सारी चादरें पहना करते थे, और मर्द और औरत सब लोग चादर पहनते थे। तो अगर किसी को जलील करना है, रुसवा करना है, तो उसकी चादर खींच ली जाती, ठीक है। तो अल्लाह सुबहान तआला क्या फरमाते हैं कि जो तकब्बुर करता है वो मेरी चादर खींच रहा है, ताकि उन लोगों को समझ आए ना कि बाप क्या कहना चाहिए। तो यानी उन लोगों को पता चला कि जिसकी चादर खींची जाती है उसको रुसवा किया जाता है ना, लेकिन नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह को रुसवा नहीं किया जा रहा है, लेकिन वो जो उसकी अथॉरिटी है वो हम कैसे ले सकते हैं। अल्लाह का नाम अल मुतकब्बिर है, क्योंकि
किसी बंदे को जेब भी नहीं देता कि वो तकब्बुर करे, हालांकि वो हकीर, अल्लाह ने क्या फरमाया कि तुमको हकीर नुतफे से पैदा किया गया, तो किस बात का तकब्बुर है तुम्हें, किस बात का गुरूर है? जरा देखो तो तुम्हारी तकलीक हमने सड़ी हुई मिट्टी के गारे से किया है, फिर किस बात का? और फिर बिल आखिर तुम्हें कीड़े मकोड़े खा जाएंगे, खत्म हो जाओगे तुम, फिर भी तुम मिट्टी से, सड़ी हुई मिट्टी के गारे से बनने के बाद तकब्बुर है। तो जो जो वो चादर को खींचता है, यानी मतलब जो तकब्बुर करता है वो क्या करता है, अल्लाह की चादर को खींचता है। तो यहाँ पर खिमार कहा जाता है, अभी हम जिलबा वगैरह आगे और भी पढ़ेंगे। यहाँ पर खिमार है यानी ओढ़नी, ठीक है, ओढ़नी। अला जुयू भी ना उनके सीनों पर, वला युबदीना। अभी आपने देखा होगा कि अरब में ट्रेंड चला, ट्रेंड कैसा होता है, तो दे आर नॉट आर पैरामीटर्स, वो हमारे स्टैंडर्ड नहीं है कि वो अरब है तो वो जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं, हमें भी उसको फॉलो करना है, बिल्कुल भी बिल्कुल। तो ये सारी चीजें देखें, वो पर्दे में नहीं आती है, वो पहनना ना पहनना, वो हदीस का मफहूम है ना, कुछ औरतें कपड़े पहनकर भी नंगी हुई थी, तो बरहना है वो औरतें, जो अब कपड़े तो पहनी हुई है, इतना बारीक पहना हुआ है कि बदन छलकता है, या फिर ऐसे इतना चुस्त पहना हुआ है कि बदन के सारे अज़ा का एक एक जुस का शेप समझ जाता है, ठीक है। तो अपने सीनों पर ओढ़नियां डाले रखे, और यानी ये अल्लाह सुबहान तआला, देखें एक औरत को इतना महफूज रखा हुआ है अल्लाह सुबहान तआला ने, कि उस दिन ही हमने वो जो दिन बयान सुना था, वो क्या कह रहे थे कि औरतों को अगर पता चल जाए ना कि मर्द जब औरत को देखता है तो उसके ज़हनियत कितनी गंदी और कितने गंदे उसके अंदर ख्यालात आते हैं, तो वो 7 तालों में अपने आप को बंद करके बैठ जाए। यानी और बोल रहे ये हम कह रहे हैं, हम मौलवी, हम जानते हैं कि हमारी क्या कैफियत होती है जब कोई एक औरत आती है और फिर इतनी बन ठनकर, और वो जैसे अपने आप को, और शैतान और उसको मुजयन करके दिखा रहा होता है, हालांकि वो नहीं भी खूबसूरत होगी तो वो और खूब उसको एनहांस करके दिखाता है। तो वो सोचे एक मौलवी होकर कितनी बड़ी बात कह रहे हैं, तो सोचे क्या क्या मतलब वो मेंटेलिटी, क्योंकि अल्लाह ने शहवत हमसे 4 गुना उनमें ज्यादा रखी हुई है। तो यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया कि अपने ईमानों की खुद तो हिफाजत, अपने मतलब औरा की खुद हिफाजत करो, अपने सीनों पर ओढ़नियां डालो, और नहीं जाहिर करें उनकी जीनतें, मतलब वो औरतें अपनी जीनतें ना जाहिर करें, इन्ना मुलाती हिन्ना, अपने शोहरों पर और अपने बापों पर, और अपने किस पर, शोहरों के बाप यानी ससुर पर, और अपने बेटों पर और अपने शोहर के बेटों पर। तो शोहर के बेटे यानी के से फॉर एग्जांपल अगर कोई सौतेला बेटा है तो उस वो भी क्या हो जाएगा, तुम्हारे महरम में शामिल हो जाएगा। औ इख्वान हिन्ना, या तुम्हारे भाइयों पर, या फिर तुम्हारी बहनों के भाई के बेटों पर, या भाई के बेटे यानी क्या हो गए, भतीजे, भतीजों पर। औ बनी इख्वानिन्ना, इख्वातिन्ना, अपनी बहनों के बेटों पर, भांजों पर, और तुम्हारी औरतें, वो औरतें जो के जिनका आना जाना है तुम्हारे घरों में बहुत फ्रीक्वेंटली, तो उन औरतों पर, या फिर जो तुम्हारे दाएं हाथ की मिल्कियत है यानी जो तुम्हारे गुलाम वगैरह है, या जो तुम्हारे ताबेईन है, जो खिदमत गुजार है, जैसे कि अभी हमने देखा था ना वो मुंशी वगैरह जो लोग रहते हैं, तो वो क्या कर, वो उनसे शहवत खत्म हो जाती है, उन मर्दों से फिर क्या है तुम मतलब उनके ऊपर तुम अपनी जीनत, जीनत इन द सेंस नॉट अब चार चीजें, वो जो तुम्हारे औरा के अलावा हैं, तो वो तुम क्या कर सकती हो, जाहिर कर सकती हो। अविद तिफलू, या ऐसे बच्चे जिनके ऊपर अभी ये शहवत वाली बातें जाहिर नहीं हुई, नहीं अभी वो शऊर की उम्र को नहीं पहुंचे, वो ना समझ हैं, तो उनके ऊपर तुम अपनी जीनतें जाहिर कर सकती हो। अब देखें यहाँ पर कुछ मुफस्सिरीन ने यूं कहा है कि जीनत जाहिर करने का भी ये मतलब है कि तुम अपने शोहरों के सामने, अपने भाइयों, ये जो ये शोहरों के अलावा ये जितनी भी कैटेगरी बताई गई है वो सारे, उनके सामने तुम अपने ये हाथ, ये अपना फेस
और अपने पैर के पंजे इतना ही जाहिर कर सकते हो, इसके अलावा तुमने जाहिर नहीं करना है। फिर उससे आगे का मामला शोहरों का है, अल्लाह सुबहाना ताला ने फिर वो अलग चीज रखी हुई है, तो उसके अलावा बाकी सारे उस पर, यानी कि अपने घर में अपने भाइयों के सामने अपने सीनों को खुला रखना ये नहीं अलाउड है, यानी भाइयों के अपने बापों के सामने, तो अल्लाह सुबहाना ताला ने पहले ही फरमा दिया कि अपने सीनों पर दुपट्टे डाले रखें। वला यदरिबना बि अर्जुलिहिन्ना, और अपने पैरों को पटक पटक कर ना चले। अब सबसे ज्यादा कॉमन हील्स है ना, हील्स कितनी, वो तो एक मतलब एक दिन हमने पहने तो ऐसा लग रहा था कि सारी दुनिया ही हमें सुन रही होगी कि क्या हो गया हील हिल गए, और उस दिन तौबा करे अल्लाह नहीं पहन के जाने, एक तो हालत खराब हो गई, उसके बाद अल्लाह अकबर बहुत मतलब हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल जी जी, तो उसके नीचे वो रबर वाली सोल जो जो होती है ना, हाँ बस जो बैंग ना करे ना उसमें बहुत आवाज होती है। नहीं हमने पेंसिल नहीं पहने तो पता नहीं वो पेंसिल भी थी कि क्या था, वो इतनी सी थी लेकिन मुश्किल, अल्लाह अकबर, हम तो दुआ दे रहे थे उन लोगों के, भाई इनकी हिम्मतों को सलाम है, इनकी मतलब कैसे पहन देती है, अल्लाह अकबर, यानी एक जिहाद कर रही है जब चल रही है तो एक साथ, तो यहाँ पर उसमें ये भी आ गया। और फिर पायल वगैरह तो हम अपने घरों में पहन सकते हैं जो पाजेब वगैरह होती हैं, लेकिन बाहर जब निकले चूड़ियां हैं पाजेब हैं, इतनी ज्यादा वो नहीं होना चाहिए जो कि शोर करे और किसी नामहरम का मतलब जहन अट्रैक्ट हो। लियुलमा मा युखफीना मिन ज़ीनतिहिन्ना, ताकि मालूम हो जाए जो चीजें छुपाने की है वो लोगों पर क्या हो जाए, जाहिर हो जाए। वतूबु इलल्लाह जमीअन अय्युहल मुमिनून, ए ईमान वालों अल्लाह की तरफ लौटो, अल्लाह की तरफ तौबा करो, ताकि तुम क्या हो जाओ, फला पाओ। तो देखें अल्लाह सुबहाना ताला, हाँ अपने घर में पहन सकते हैं, घर में पहन सकते हैं आप पूरा हाथ यहाँ तक पहने जैसे वो राजस्थानी लोग पहनते हैं, कह रहे हैं हाँ तो इतनी मतलब बहुत सारी अब चूड़ियां ऐसी भी आ गई ना जिसमें आवाज नहीं आती, पर यू कैन वेयर मतलब ऐसे देखने के लिए, बट वो उसमें आवाज नहीं आती। हाँ अरे जहाँ प्लास्टिक में नहीं आती है, जो आप जो वैसा मटेरियल अभी कौन सा है ना, बहुत सारे पता होगा यू कैन वेयर इन योर हाउस, आप अपने शोहर के लिए पूरे हाथ भर भर के चूड़ियां पहने, ही विल अप्रिशिएट यू इंशाल्लाह इन योर होम, इन योर होम, ये इसमें आ गया ना, पैर पटकने में सारी चीजें आ गई, जिससे भी आवाज पैदा हो पैरों के जरिए से, तो उसमें पाजेब भी आ गए, घुंघरू भी आ गए। अब पायल ऐसी भी आती है जो कि सिर्फ शो के लिए होती है, बट उसमें घुंघरू नहीं होते हैं ना ऐसे भी, हाँ तो वैसे भी आप पहन सकते हैं, ठीक है। तो मतलब आपको अल्लाह ने एक हलाल तरीका बताया, एक अरीना है, एक बाउंड्री है, आप अपनी जीनत है, आपको जो एंजॉय करना है, आप लिपस्टिक पाउडर जो लगाना है डेली लगाकर बैठे अपने घर में, उसमें कोई हर्ज नहीं है, कुछ भी नहीं है। लेकिन जब अल्लाह ने एक लिमिट सेट कर दी, एक बाउंड्री सेट कर दी, तो उसके बाहर हमने एहतियात करनी है, इससे किसी और का फायदा नहीं, इससे हमारा फायदा। अगर इंसान ये समझ लेना कि अल्लाह ने जो कवानीन बनाए ये कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है, ये हमारी हिफाजत। देखें दिल्ली में क्यों इतना ज्यादा आम है ये सारे औरतों के साथ, कितना ज्यादा आम है ये सारे गुनाह, बहुत ज्यादा क्यों है, क्योंकि उन्होंने अपने आप को वो नहीं किया, सेव नहीं किया। और वो क्या कहती हैं कि हम क्यों छोटे कपड़े पहनना बंद करें, तो मर्दों को सिखाओ ना कि वो औरतों को इज्जत से देखे, तो ये तो कोई बात नहीं हुई। तुम रात को अकेली अंधेरे में ऐसे कपड़े पहन कर निकल रही हो, तो कोई मर्द अकेला तुमको पाकर तुम पर हमला नहीं करेगा, डेफिनेटली उसको जब मौका मिला है तो वो फिर उसका पूरा फायदा उठाएगा। तो ये सारी चीजें वहां पर बहुत ज्यादा इसीलिए है क्योंकि वहां पर औरतों ने अपने आप, मुंबई में तो अल्हम्दुलिल्लाह वेरी सेफ भी, और यहाँ पर औरतें बुर्का भी पहन रही है, कोई आप नहीं पहचान सकते वहां पर कि कौन मुस्लिम औरत है कौन नॉन मुस्लिम है, इतना ज्यादा मतलब इतना ज्यादा दीन भी नहीं पता चल पाता लोगों का, बिल्कुल
मेट्रो में हम लोग ही खुद ऐसे ही होता था ना, तो लोग ऐसा समझते थे पता नहीं कौन अजूबे आ गए हैं यहाँ पर, ऐसा हो जाता है। और ये नहीं है, ये भी नहीं कि कोई नॉन मुस्लिम बोले, वहां पर मुस्लिम्स कहते हैं दूसरों को कि बस बस क्या तुम लोग इतनी जवानी में बुरके पहन पहन के, मतलब कोई उम्र भी होती है बुढ़ापे में, तो हम वही तो एक्स्ट्रा। और एंड स्कार्फ, स्कार्फ भी रहता है टू कवर द हेड और पूरा ये सब कवर करने के लिए। पांच कपड़े हैं औरतों के, तीन है, दो एक्स्ट्रा है स्कार्फ एंड जी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آية نمبر 32 وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وأنكحوا وأولكم سب أنكح نكاح کر دو الأيامى کماری عورتوں کا ठीक है, कुंवारी औरतें यानी कि जो सिंगल हैं उनको अयामा कहा जाता है। वह अन की और तुम सब निकाह कर दो अल अयामा कुंवारी औरतों का, मिन जो बे निकाह हैं उनका, मिन कुम तुम में से, वो सालिहीना और नेक नेकोकारों का, मिन इबादिकुम तुम्हारे गुलामों में से। इबाद मतलब बंदे नहीं है ना, हमारे बंदे नहीं है ना वो, हमारे क्या है गुलाम, तो तुम्हारे गुलामों में से, वह इमाइकुम और तुम्हारी लौंडियों में से, ठीक है तुम्हारी कनीजों में से और तुम्हारे गुलामों में से, जो भी नेक लोग हैं पारसा लोग हैं और कुवारे हैं तो उनके क्या कर दो, निकाह कर दो। इन यकूनु फुकरा, इन अगर या वो वाव अलिफ सब यकूनु हैं फुकरा फकीर यानी के पुअर यानी गरीब हैं, युगनिहिम उनको वो गनी कर देगा, उनको वो यानी अल्लाह गनी कर देगा, मालदार कर देगा अल्लाह उनको, मिन फजली ही उसके फजल से, अपने फजल से, वल्लाहु और अल्लाह वासिउन अलीम, वासे इल्म वाला है, वसत वाला है, इल्म वाला है। यानी अल्लाह सुभान तआला क्या फरमा रहे हैं, अगर तुम्हारे गुलाम है और तुम्हारी बांदिया है, तो देखिये उस दौर की गुलामी, आज आज के दौर के सर्वेंट वाला हिसाब नहीं था ना, वो उनके ही मातहत होते थे और वो पूरी तरह अथॉरिटी रखते थे, वो चाहे जिस तरह से उनके साथ मामला करे। तो इसीलिए कहा गया कि जो तुम्हारे गुलाम है और जो तुम्हारी लौंडियां यानी कि कनीजे हैं, वो नेक पारसा है और अगर तुम उनमें कोई खैर पाते हो तो तुम क्या कर दो, उनके निकाह कर दो। ऐसे भी होता था कि से फॉर एग्जाम्पल जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने गुलाम होते थे, हजरत खदीजा के अपनी कनीजे होती थी, तो हर हर किसी का अपना अपना एक एक कनीज या गुलाम हुआ करता था, तो अगर वो आपस में मतलब रहते हैं और दोनों को आ रहे हैं तो फिर उनका आपस में निकाह करवा दो। तो यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला क्या फरमा रहे हैं कि अगर वो कुंवारे हैं और नेक है तो फिर उनको क्या कर दो, उनके निकाह करवा दो। अगर वो गरीब है यानी वो उनके पास इस्तेआत नहीं है, तो अल्लाह सुब्हानहु ताला क्या कर देगा, अपने फजल से उनको गनी कर देगा। और अल्लाह तो वुसअत वाला है, यानी वो गनी करने में उसके पास काफी वुसअत है और खूब जानने वाला है, यानी कि वो जानता है कि इससे उनकी भी इज्जतों की और उनकी भी वो जो शहवत की तरह किस चीज की वुसअत, वुसअत का मतलब होता है किसी चीज की वास्तने कितना। आप देखें अल्लाह सुब्हानहु ताला वुसअत हर चीज पर है, इल्म कहे कह ले और रिस्क कह ले, हर चीज पर अल्लाह सुब्हानहु ताला की वुसअत है। तो इसमें वासे में सिर्फ कोई एक स्पेसिफिक चीज नहीं आएगी, अल्लाह अल्लाह के ताल्लुक से अगर आएगा वासे नहीं, वुसअत वाला यानी कि उसके पास इतनी। अब से फॉर एग्जाम्पल मेरे पास दो घर की वुसअत है, यानी मेरे पास दो ही घर की इतनी स्पेस है, अल्लाह के पास जो वुसअत है वो हम काउंट नहीं कर सकते, वो अनकाउंटेबल है, इनकाउंटेबल है, हम उसको शुमार नहीं कर सकते। तो अल्लाह की वुसअत हर चीज पर है, उसके इल्म पर भी वुसअत है, उसकी होल्ड पर भी वुसअत है, उसकी ओनरशिप पर भी वुसअत है, और जो अल्लाह सुबहान ताला जो प्रोविजन प्रोवाइड कर रहा है, जो रिस्क हमें दे रहा है उस पर भी वुसअत है। हर चीज बहतात हो, किसी चीज की बहतात होना, वुसअत यानी परावानी, बहतात, ठीक है। तो अल्लाह के पास हर चीज परावानी के साथ है, हर चीज अबंडेंस, ठीक है। तो अबंडेंस है, अल्लाह सुब्हानहु ताला के पास हर चीज परावानी है और वासे इल्म वाला है।
وَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذِينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا حَتَّى يُغْنِيَهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَلْيَسْتَعْفِفْ और लाम चाहिए, लाम के पर सुकून है, चाहिए के या वो इस्तआफिफ इफ्फत इख्तियार करे यानी पाक दामनी इख्तियार करे, और चाहिए के वो पाक दामनी इख्तियार करें, पाक दामनी चाहे यानी इख्तियार करें। अल्लज़ीना वो लोग जो ला यजीदूना ला नहीं या वो गाउनुसा वजदा पाते नहीं वो पाते निकाहन मतलब निकाह के लिए जो माल वगैरह वो नहीं पाते, निकाह के निकाह के जराए नहीं पाते। हत्ता यहाँ तक के युगनिया युगनी गनी कर दे हम उनको अल्लाहु अल्लाह मिन फजल ही उसके फजल से, और चाहिए के पाक दामनी इख्तियार करें वो लोग जो नहीं पाते निकाह के लिए मतलब माल, तो यहाँ तक के वो गनी कर दे उनको अल्लाह उसके फजल से यानी अपने फजल से। वल्लज़ीना यही की ज़मीर है अल्लाह की तरफ जा रही है, फजल ही अपने फजल से। वल्लज़ीना यब्तगूनल किताबा व और अल्लज़ीना वो लोग जो यब्तगूना या वो वाउनुसा तबा इब्तगा का मतलब भी होता है चाहन, ठीक है, और वो लोग जो वो सब चाहते हैं अलकिताबा अलकिताबा यानी मुकातिबत, अभी हम एक्सप्लेन करते हैं मुकातिबत किसको कहते हैं, जो मुकातिबत करना चाहते हैं मिम्मा उसमें से जो मलकत जो मालिक हैं अईमानुकुम तुम्हारे दाएं हाथ यानी कि तुम्हारे तुम्हारे गुलाम है जो, और वो मुकातिबत चाहते हैं फकातिबू फिर कातिबू वावलि वाव तुम सब कातिबू मुकातिबत कर लो हम उनसे फिर कातिबू मुकातिबत कर लो वाओ तुम सब हम उनसे इन अलिम तुम फीहिम इन अगर अलिम तुम जानते हो तुम्हें खबर है फीहिम उनमें खैरन किसी खैर की मतलब अगर तुम उनको भला जानते हो तो फिर उनसे मुकातिबत कर लो। व आतू हम व और आतू और तुम सब अता करो दो हम उनको मिन मानिल्ला मिन मालिल्लाही मिन से माली माल अल्लाही अल्लाह के माल में से उनको तुम सब अता करो या दो। अल्लजी वो माल अल्लजी जो आ रहा है माल की तरफ आ रहा है अल्लजी वो माल जो आता उसने अता किया है तुमको वला तुकरिहू फतयातिकुम वला और नहीं तुकरिहू तुम सब कराहा यानी के तुम फोर्स करो ठीक है और नहीं तुम जबरदस्ती करो फतयातिकुम तुम्हारी फतयात यानी तुम्हारी कनीजों के साथ अलल बिगा बगावत यानी के फहश काम के तुम उनको बेहयाई पर ना उकसाओ। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है उसमें क्या लिखा है बदकारी बिल्कुल है ना बदकारी फहश काम जिना पर नहीं तुम उनको क्या करो उनको फोर्स कर और नहीं तुम सब जबरदस्ती करो नहीं तुम सब मजबूर करो तुम्हारी और कनीजों को बदकारी पर बगावत बदकारी। इन अरदना इन अगर अरदना वो औरतें चाहती हैं इरादा करती हैं तहसुनन हसना अभी मुहसिनात हमने पढ़ा था पाक दामनी इख्तियार करना चाहती हैं तो उन्हें फोर्स ना करो उन्हें मजबूर ना करो किस पर बदकारी पर। ली तब तगु ली ताके ता तुम वावले सब इब्तगा यानी कि तुम चाहते हो ताकि तुम सब क्या कर लो चाहो और अदा सामान अल हयात दुनिया दुनिया की जिंदगी का सामान व मन युकरी हुन्ना व और मन जो युकरी हुन्ना जो मजबूर करेगा हुन्ना उन औरतों को फइन्नल्लाहा तो बेशक अल्लाह मिन बादी इसके बाद इकराहिहिन्ना उनके मजबूर करने के बाद मतलब उन औरतों को मजबूर करने के बाद गफूर रहीम बख्शने वाला रहम फरमाने वाला है। तो पहला हुक्म क्या दिया गया कि अपने गुलामों और अपनी कनीजों के भी निकाह कर दिया मतलब उनकी भी शहवत है ना उनके भी तो पर्सनल नीड्स हैं तो उनको ऐसा नहीं है कि वो तुम्हारे गुलाम है तो सिर्फ गुलामी करते रहे उनके भी क्या कर दो निकाह कर दो अगर वो क्या है कुंवारे हैं और अगर वो फकीर हैं वो गरीब हैं तो अल्लाह उनको क्या करेगा अपने फजल से क्या कर देगा गनी कर देगा अल्लाह उनको और अता कर देगा और अल्लाह बहुत मुसत वाला है यानी अल्लाह के पास हर चीज मुसत के साथ है वास्टनेस के साथ है अबंडेंटली मौजूद है अलीम और वो खूब जानने वाला है। और चाहिए कि पाक दामनी इख्तियार करें वो लोग वो सब जो नहीं पाते निकाह के लिए माल यहाँ तक के गनी कर दे
उनको अल्लाह अपने फजल से, यानी जब ऐसा है कि कोई किसी वजह से निकाह नहीं कर पा रहा है, यानी कि कोई गुलाम है उसके पास इतना माल नहीं है या कि वो मेहर दे सके, पहले के दौर में कोई जहेज वगैरह या वो उसका कोई मुतालिबा नहीं होता था, मेहर की बात एक्चुअली वो उतना भी नहीं रखता कि वो मेहर अदा कर सके, तो क्या करे वो जब तक पाक दामनी इख्तियार करता रहे, यानी कि अपने आप को बुरी मतलब फहश से जिना से अपने अपने आप की हिफाजत करता रहे, जब तक कि अल्लाह उसको गनी कर दे, जब तक कि उसको अल्लाह सुभान व तआला कुछ अता ना कर दे। वल्लज़ीन यब्तगून अल-किताबा, और वो लोग जो चाहते हैं कि मुकातबत, उसमें से जो तुम्हारे दाएं हाथ के मिल्कियत है तो मुकातबत कर लो उनसे अगर तुम जानते हो उनमें कोई है, यानी अगर तुम जानते हो कि कोई तुम्हारा गुलाम है और वो थोड़े उसके चाल चलन भी ठीक है और वो तुम्हारा फर्मा बरदार भी है, और लेकिन वो चाहता है मुकातबत करना। मुकातबत कहा जाता था कि वो रिटन लिख लेते थे, एक पेपर बना, जैसे एग्रीमेंट बनाते हैं ना हम लोग, वैसे एग्रीमेंट बना लिया जाता था, और वो कहते था, गुलाम कहता था अपने आका को कि मैं इतने पीरियड में तुम्हारा इतना तुम को इतना पैसा दे दूंगा, तुम मुझे आजाद कर देना। तो इस चीज को कहा जाता था मुकातबत, यानी वो अपने आजाद करने की कुछ कीमत चुकाकर वो खुद से आजाद, एक तो मामला ये होता था कि कोई दूसरा आजाद करा के ले जाए उसको माल दे दे, एक वो है कि वो खुद चाहता है कि मैं आजाद हो जाऊं, तो वो क्या करेगा, वो कोई काम करेगा या अपने मालिक, जो मालिक उसको सैलरी वगैरह कुछ देता होगा तो वो उसमें से बचा बचा के वो उतने पीरियड में उसको दे देगा। तो मुकातबत जो तुम्हारे गुलाम तुम्हारे साथ करना चाहे, तो अगर वो चाहते हैं तो तुम भी क्या कर लो, उनके साथ कर लो मुकातबत। वआतूहुम मिन मालिल्लाहि अल्लज़ी आताकुम, और अता कर दो, दे दो माल अल्लाह के माल में से, जो अल्लाह ने तुमको माल अता किया है उसमें से तुम भी उनको कुछ दे दो, यानी कि जब जब वो तुम्हारे घरों के काम करते हैं तो उनको कुछ ना कुछ दे दिया करो, ताकि वो क्या कर सके, उस चीज को जमा करके तुम्हारे माल अदा कर सके। वला तुकरिहु फतियातकुम, अब क्या यहाँ पर होता था अरब में कि जो लौंडिये होती थी उनको क्या करते थे, वो पेशे में लगा देते थे नऊज़ुबिल्लाह, कि वो कमा कमा के लाए और हमारी जेबें गर्म हो। तो अल्लाह सुबहान तआला ने क्या फरमाया कि उन लौंडियों को, उन कनीजों को फोर्स ना करो फहश कामों के लिए, जबकि वो खुद पाक दामन रहना चाहती हैं। मतलब एक तो ये है कि वो खुद भी चाह रही है कि मैं करूँ वो काम, एक वो है कि जो पाक दामन है और वो पाक दामन रहना चाहती है, लेकिन तुम फोर्सफुली काम करवा रहे, क्यों, क्योंकि तुम्हें दुनिया का सामान चाहिए, क्योंकि तुम्हें माल चाहिए, तो तुम उन औरतों को क्या करवाते हो, गलत काम करवाते हो और उनकी कमाई तुम खाते हो, तो उनको क्या ना करो, मजबूर ना करो। वमन युकरिहुन्ना फइन्ना अल्लाह मिन बादी इकराहिहिन्ना, और जो क्या करेगा, उन औरतों को मजबूर करेगा तो उनकी मजबूरी के बाद, मतलब उनको मजबूर कर देने के बाद, तो अल्लाह गफूरुर रहीम है, यानी कि वो औरत जो कि बिल्कुल हेल्पलेस है, वो अपना कुछ भी दिफा नहीं कर सकती, वो कुछ भी डिफेंस नहीं कर सकती, उसको मजबूरन करना ही पड़ रहा है वो काम, तो और लेकिन उसके दिल में क्या है कि मैं पाक दामन रहूं, तब अल्लाह सुबहान ताला उसकी पकड़ करेगा, इस औरत की पकड़ नहीं करेगा, वो उसके हक में, उस औरत के हक में गफूर रहीम है, ये उसके लिए नहीं जो आका है, बल्कि उस औरत के लिए गफूर रहीम है, उसे बख्श देगा, उसे माफ कर देगा। ठीक है, रिपीट कर लें जल्दी से। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، آية نمبر 34. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. ولقد اور البتہ تحقیق اور بے شک انزلنا نازل کیا نا ہم نے اور بے شک نازل کیا ہم نے الیکم تمہاری طرف الا طرف تم تمہاری طرف آیات آیت کا پلورل ہے آیات निशानियां मुबैनातिन वाज़े निशानियां जाहिर निशानियां व मसलन और मिसाल मिनल लज़ीना उन लोगों की या उन लोगों में से उन लोगों की खलव जो गुजर चुके हैं वावली कोसब खलव गुजर चुके हैं मिन कब्लिकुम तुमसे पहले व मौइज़तन और नसीहत लिल मुत्तकीन परहेजगारों के लिए और अलबत्त तहकीक नाजिल कर दिया है हमने तुम्हारी तरफ वाज़े निशानियों को और मिसालें उन लोगों की जो गुजर चुके के हैं तुमसे पहले और नसीहत है ईमान परहेजगारों के लिए। यानी अल्लाह सुबहान ताला क्या फरमा रहे हैं, हमने बहुत सी नसीहतें तुम्हें कर दी, यानी बहुत सी वाज़े निशानियां
वाज़े अहकाम तुम तक पहुंचा दिए, और पिछलों के इब्रतनाक वाक्य भी हमें हमने तुम्हें सुना दिए, और ये सारी बातें क्या बन जाती हैं? नसीहत बन जाती हैं परहेजगारों के लिए। आयत नंबर 35, अल्लाह नूरु समावाति वल अर्ध मसल नूरिही कमिश्कातिन फीहा मिसबाह अल मिसबाहु फी जुजाजा الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسس نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله الله نور السماوات والأرض آسمانه और जमीन का नूर है। अल्लाह तो नूर है आसमानों और जमीन का। मसलु नूर ही मिसाल उसके नूर की, का मिश्कातिन का जैसे के, मिश्कातिन एक ताक, ताक जो हॉलोज होते हैं ना दीवार के अंदर उसको कहा जाता है नीश को कहा जाता है, जैसे के मिश्का ताक पीहा उसमें उस ताक में मिसबा एक चिराग है, मिसबा चिराग है। अलमिसबाहू अलमिसबा वो चिराग, पी जुजाजा शीशे में है, ग्लास में है, शीशे में है। अजुजाजतु और वो ग्लास, का अन्नहा जैसे के वो ग्लास कौकबुन, वो ग्लास इन द सेंस वो जो शीशा है, वो शीशा जैसे के वो कौकबुन सितारा है। दुर्रियुन चमकता हुआ, जैसे कि चमकता सितारा। मिसाल अल्लाह के नूर की, उसके नूर की जैसे कि एक ताक है उसमें एक चिराग है, चिराग शीशे में है, शीशा ऐसा है जैसे कि वो चमकता हुआ तारा, इमेजिन करें। ठीक है, युकदु मिन शजरतिम मुबारकतिन, युकदु वो रोशन होता है, वो चिराग वो रोशन किया जाता है। ठीक है, पैसिव है, ठीक है, या के ऊपर पेश है, कौफ के ऊपर जबर है। यू कदू वो जलाया जाता है, वो रोशन किया जाता है। हम पढ़ चुके हैं ना ये वर्ड यू कदू, हाँ औकदनारम, तो रोशन किया जाता है, जलाया जाता है। मिन शजरतिन मुबारकतिन एक मुबारक दरख्त से वो क्या किया जाता है, वो चिराग रोशन किया जाता है। और वो मुबारक दरख कौन है, जैतून, जैतून का दरख्त है। ला शर्कियतन वला गर्बियतन, ला शर्कियतन ना ही शर्की है वो मशरिकी है, वला गर्बियतन और ना ही वो मगरबी है, ना ईस्टर्न है ना वेस्टर्न है। यकादू यकादू करीब ही है, मतलब ऐसा होता है ना कि कुछ कोई खुद से आगे बढ़े, तो यकादू करीब है। जैतुहा जैतुहा उसका तेल है ना, जैतुहा उसका तेल, युजी वो जल उठे, वो भड़क उठे, वलव और चाहे, लम नहीं, तम ससु मस मस करे, छुए हु उसको नार आग, चाहे उसको आग भी ना छुए, वो करीब है कि वो खुद भड़क उठे। नूर उन आला नूर, नूर पर नूर है, यहदी हिदायत देता है अल्लाह, ली नूर ही उसके नूर के लिए, अपने नूर की तरफ, मैं यशा जिसे वो चाहता है, वयज़रिबुल्लाह और ज़रबा मारता है, मिसाल देता है, बयान करता है अल्लाह, अल अम्साल मिसालें, मसल का प्लूरल है, अम्साल मिसालें, लिन्नासी लोगों के लिए, वल्लाहु और अल्लाह, बिकुल्ली शैइन अलीम हर चीज को अलीम जानने वाला है। अल्लाह नूर है आसमानों और जमीन का, मिसाल उसके नूर की जैसे के एक ताक है उसमें एक चिराग है, और चिराग शीशे में है, चिराग जैसे के वो चमकता हुआ तारा है, जलाया जाता है, रोशन किया जाता है एक मुबारक दरख्त से, जैतून के, जैतून का दरख्त जो के ना शर्की है मशरकी है और ना ही मगरबी है, करीब है कि उसका तेल भड़क उठे, जल उठे और चाहे नहीं छुआ हो उसको आग ने। नूर नाला नूर, नूर पर नूर है, हिदायत देता है अल्लाह अपने नूर की तरफ जिसे वो चाहता है, और वो देता है, वो बयान करता है अल्लाह, अल अम्ताल मिसाले, लिन्नासी लोगों के लिए, वल्लाहु और अल्लाह, बिकुल्ली
हर एक शय इन चीज पर चीज को अलीम जानने वाला है। ये भी दे लेते ना कंटिन्यूशन में, फी बुयूतिन अज़िनल्लाहु अन तुरफ़ा व युज़करा फीहा इस्मुहु युसब्बिहु लहु फीहा बिलगुदुवि वल आसाल। फी बुयूतिन घरों में, अज़िनल्लाहु अज़िना हुक्म दिया गया है अल्लाह अल्लाहु घरों में, अज़िनल्लाहु हुक्म दिया गया है अल्लाह, एक मिनट, हुक्म दिया अल्लाह ने, हाँ जी ठीक है, फी बुयूतिन घरों में, अजीना हुक्म दिया है अल्लाहु अल्लाह ने, अन तुरफा अन के तुरफा बुलंद किया जाए, व युज़करा फीहा व और युज़करा जिक्र किया जाए, फीहा उस घर में, यानी हा की जमीर जो आ रही है बुयूत की तरफ आ रही है, उसमें यानी उन घरों में, इस्मुहु उसके नाम का यानी अल्लाह के नाम की, युसब्बिहु लहू फीहा युसब्बिहु तस्बीह करते हैं वो सब, तस्बीह करते हैं लहू उसके लिए, फीहा उसमें, बिलगुदुवी वल आसाल सुबह और शाम। घरों में हुक्म दिया अल्लाह ने कि वो बुलंद करें और जिक्र करें उसमें उसके नाम का, तस्बीह करते हैं उसके लिए उसमें सुबह और शाम को। ठीक है, अब देखें यहाँ पर अल्लाह सुबहान तआला फरमा रहे हैं कि अल्लाह नूर है आसमानों और जमीन का। अल्लाह रब्बुल इज्जत सारी दुनिया और आसमान का नूर है। मसलु नूर ही कमिश्कातिन, अब यहाँ पर जो दूसरा नूर आ रहा है, मसलु नूर ही कमिश्कातिन नूर ईमान, उसके नूर ईमान की मिसाल ऐसी है जैसे कि एक ताक है, उसमें एक चिराग है और वो चिराग रखा हुआ है शीशे के बॉक्स में, और वो शीशे का बॉक्स ऐसा है जैसे कोई चमकता हुआ तारा। अब यहाँ पर जो मिसकात कहा गया ईमान को कहा गया, सॉरी नूर जो कहा गया ईमान को कहा गया, मिसकात जो ताक है वो हमारा द चेस्ट सीना द डायफ्राम, ठीक है, और फीहा मिसबाह उसके अंदर एक चिराग है दिल, ठीक है, अल मिसबाहु फी ज़ुजाजा और वो कवरिंग्स में है, दिल भी एक अलग कवरिंग में है वो ग्लास में है, अज़ुजाजतु कअन्नहा कौकबुन दुर्रिय्युन, यानी वो जो चिराग है वो जो ग्लास है वो चमकदार है, शीशा शफाफ है, चमक रहा है जैसे कि कोई चमकता हुआ तारा, यूकदु मिन शजरतिन मुबारकतिन ज़ैतूनहु ला शर्क़ियतन वला ग़र्बिया। अब देखिए वो जो जैतून के दरख्त होते हैं ना जो शर्की और गर्बी नहीं होते, कुछ दरख्त ऐसे होते हैं जो झुंड में बनते हैं, बहुत सारे दरख्त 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 हो गए, तो अगर यहाँ से रोशनी आएगी सूरज की रोशनी आएगी तो दूसरे दरख्तों की वजह से वो रोशनी इधर से तो आ रही है लेकिन कुछ दरख्तों के इस हिस्से पर नहीं पड़ेगी, राइट। अगर इस तरफ से सूरज की रोशनी आ रही है चूंकि इसके सामने एक और दरख्त है तो इस तरफ से सूरज की रोशनी नहीं पड़ेगी। एक दरख्त है जो बिल्कुल अकेला तने तनहा खड़ा हुआ है तो वो तो पूरे दिन सूरज की तमाजत को महसूस करेगा, राइट। तो अब जो पूरे दिन सूरज को महसूस करता है उसके ऊपर जो हरारत पड़ती है सूरज की जैतून के जिस दरख्त पर, वो ला शर्की या ला गर्बिया ऐसा नहीं है कि उस पर शर्की यानी कि सुबह के टाइम रोशनी पड़ रही है शाम के टाइम नहीं पड़ रही है या कभी पड़ती है कभी नहीं पड़ती है, ऐसा नहीं है, वो हमेशा सूरज को वो करता है उसके अंदर उसमें हरारत आती है। तो ऐसा जो जैतून का जो दरख्त होता है उसका तेल बड़ा शफाफ होता है और वो उसके अंदर जलने की जो क्वालिटी होती है सबसे ज्यादा होती है। तो अल्लाह सुबहान तआला कितनी खूबसूरत मिसाल अल्लाह ने इस्तेमाल की है कि ला शर्कियत ला गर्बिया, कि ना वो शर्की है ना गर्बी है, कि पूरी तरह से उस चीज को एब्जॉर्ब कर रहा है। अब याद रखें हम क्या क्या चीजें बोल रहे हैं ना, ये सारी अभी हम कोरिलेट करते हैं, सूरज की रोशनी उस पर हमेशा पड़ रही है पूरा पड़ रही है तो क्या हो रहा है, वो तेल खुद भड़कने को तैयार है, वो उसका जो ज़ैत है उसका जो तेल है खुद से भड़कने को तैयार है चाहे उस पर आग लगी ही ना हो। नूर अला नूर, नूर पर नूर है और अल्लाह अपने नूर की तरफ जिसको चाहता है हिदायत देता है। अब देखे एक जो चीज है जो ऊपर से आ रही है वो है वही, वही का नुजूल है, ठीक है, जो अल्लाह सुबहान तआला अता करते हैं। और एक है एक सलीम फितरत है, कल्बे सलीम है,
तो जब तक के इंसान की फितरत सलीम नहीं होगी उसके अंदर, देखिए अल्लाह सुबहाना ताला ने हर बंदे को फितरत पर पैदा किया, उसको अल्लाह ने कहीं ना कहीं उसके दिल में ये बात है कि मेरा रब एक है, उसने मुझे पैदा किया है, मुझे उसकी तरफ लौट कर जाना, ये अल्लाह फीड करके भेजता है, ठीक है, सबके अंदर ये फीडेड है, लेकिन माहौल, उसको जो उसके एनवायरमेंट जो होता है वो उसको उस चीज से गफलत में डाल देता है, ठीक है। अब ऐसा हुआ कि गफलत के पर्दे पड़े हुए, लेकिन ऑल ऑफ सडन एक रे आई, एक रोशनी आई, वही की रोशनी आई जिसकी वजह से वो जो था जो अंदर कहीं छुप गया था धूल में पर्दों में, तो वो उस रोशनी की वजह से चमक उठा, यानी वो जो दिल था वो साफ साफ और शफाफ हो गया। जैसे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर सिद्दीक के बारे में फरमाते हैं कि जब ईमान की दावत मैंने लोगों को पेश की तो हर किसी ने थोड़ा सा तरद्दुद, थोड़ा सा कुछ ना कुछ तो पूछा, कुछ ना कुछ तो सवाल किया। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास जब ईमान की दावत पेश की गई बगैर किसी चू चरा के लबैक के, उन्होंने वैसे ईमान को कबूल किया। तो ये जो सलीमुल फितरत लोग होते हैं, तो मतलब एक जैसे कोई हक की तलाश में घूम रहा है, जैसे हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम थे हक की तलाश में घूम रहे थे, जैसे ही अल्लाह की वही का नुजूल हुआ है बस खिल उठा वो जो चीज थी। तो वैसे ही देखे पुराने जमाने में दिए जला करते थे, इफ यू ऑल रिमेम्बर, छोटे छोटे दिए होते थे तो उसके अंदर हमें क्या बत्ती बनाते थे ना, बत्ती बोलते थे आई थिंक उसको, रुई की बत्ती बनाते थे और फिर वो तेल जलता था। आप डायरेक्ट अगर उस तेल को जस्ट अ मोमेंट, हाँ कहाँ थे हम लोग, क्या बात कर कर लेगा उसकी उसकी तरफ जाकर रोशन हो जाएगा, नूर उन आला नूर। फिर क्या होता है, नूर पर नूर, एक तो उसके अंदर की हिदायत थी, उसके ऊपर वही की हिदायत मिल गई, अंदर और बाहर की हिदायत मिलकर नूर पर नूर, उसके अंदर हक जो था वो रोशन हो गया। अल्लाह तो ईमान की तरफ जिसको चाहता है वो क्या कर देता है, हिदायत दे देता है। ऐसी कैसी मिसालें बयान करता है, देखेंगे ऐसे अगर हम लोग थोड़ा सा अगर मुफस्सरीन इसके ऊपर गौर फिक्र नहीं कर रहे होते तो फिर सारा कितना समझना मुश्किल हो जाता है ना, कि ये यहाँ पर बात पर ईमान की बात हो रही है, यहाँ पर दिल की बात हो रही है, यहाँ पर किसके चेस्ट की बात हो रही है। तो कितना अल्लाह सुबहान तआला ने खूबसूरत मिसालें दी हैं कि अल्लाह तो मिसालें बयान करता रहता है लोगों के लिए, और अल्लाह हर चीज का जानने वाला है। अल्लाह को पता है ना कि मेरे बंदे जो चीज ऑब्जर्व कर चुके हैं ना, ये मेरे बंदे जो चीज देखते रहते हैं ना डे टू डे लाइफ में, उसके जरिए से ये समझेंगे तो मैंने वैसी मिसाल बयान। हमें अगर कोई जन्नत की कोई ऐसी चीजों की मिसाल बयान कर दे जो कि नहीं हम जानते, तो फिर वो कहाँ से हम समझ पाते। तो अल्लाह सुबहान तआला देखे कभी पत्थर की मिसाल बयान, कभी गार्डन की मिसाल बयान करते हैं, कभी खेतों की मिसाल बयान करते हैं, कभी टिड्डियों की मिसाल बयान करते हैं, हर किस्म की, मच्छर की, कभी मक्खी की, कभी नाहल,
उसकी शहद की मक्खी के, तो ये सारे मसाले क्यों बयान किए जाते हैं? हम इसको ऑब्जर्व करते हैं, हम रोजाना की जिंदगी में इन तमाम चीजों को देखते रहते हैं। तो अल्लाह ने क्या फरमाया, और अल्लाह मिसाले देता रहता है लोगों के लिए, और अल्लाह हर चीज को जानने वाला है कि किस तरीके से ये बंदे समझेंगे, किस तरीके से इनके लिए नॉलेज मतलब डिस्ट्रीब्यूट करना आसान होगा, उस मुताबिक अल्लाह क्या करता है, मिसाले देता है। फी बुयूतिन अज़िन अल्लाह, और अल्लाह के घरों में इजाजत दी है, हुक्म दिया है अल्लाह ने कि तुम उसको बुलंद करो। अब यानी घरों को बुलंद करो इन द सेंस कि मस्जिदें जो होनी चाहिए बहुत प्रोफाउंड, बिल्कुल वाजे होनी चाहिए, मस्जिदें तवील बुलंद होनी चाहिए ताकि लोगों को पता चले ये मस्जिद है। उसको बिल्कुल अलग स्ट्रक्चर में बनाया जाना चाहिए, उसका कलर अलग हो, लोगों को सबको खबर हो जाए कि ये मस्जिद है, ठीक है? तो बुलंद आराइश और जैबाइश के ताल्लुक से नहीं, मतलब ऐसा कि उसकी मीनारें अलग बड़ी बना दी ताकि लोग दूर से देखकर पहचान ले, क्योंकि आज के दौर में तो जैबाइश और आराइश के तौर से तो बहुत सजी दी है, लेकिन अंदर के मवाद से खाली है मस्जिदें, ठीक है? तो घरों में पहले कैसा होता था, इतनी आलीशान मस्जिदें, कारपेट कालीन देखो तो उसमें पैर फर्शों पर फिसल रहे हैं, और एसी और ठंडे पानी का गर्म पानी का इंतजाम, और वॉशरूम देखो तो इंग्लिश भी है और इंडियन भी है, सारे टाइप के मतलब हर किस्म के पैसा। अंदर का जो असल जो उसके जो रूह थी उससे वो खाली हो गई है। अल्लाह सुबहाना ताला हमें मस्जिद आबाद करने की तौफीक अता फरमाए। तो अल्लाह सुबहाना ताला क्या फरमा रहे हैं कि उसको बुलंद करो, विजिबल रखो, और उसमें उसके नाम का जिक्र करते रहो, जारी रखो, उसमें जिक्र किया जाता, तस्बीह की जाती है उसमें सुबह और शाम। यानी लोग समझते हैं कि अल्लाह के घर से कोई नाम, अल्लाह के नाम से कोई घर मंसूब हो जाता है तो लोग ना जाए, उसमें फरिश्ते आ जाए, ठीक है? तो यहाँ पर हमने अभी पढ़ा था ना उस पिछली सूरों में, हर कोई अल्लाह के सामने तस्बीह कर रहा है, सबकी नमाज है, सबकी इबादत है, सब सजदे करते हैं, सबका तरीका अलग अलग है जिसको तुम नहीं। तो यहाँ पर भी अल्लाह फरमा रहे हैं कि तस्बीह करते हैं उसके लिए उसमें सुबह और शाम। ठीक है, ये बात तो आपको इतने अच्छे से समझ आए हैं, हमारे खैरन कसीरा अल्लाह सुभान व तआला। इसके लिए भी मतलब इंशाल्लाह की शादी हो गई और بسم الله الرحمن الرحيم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقني يتفكر وتدبر بما يتلوه لساني من كتابك والفهم له والمعرفة بمعانيه والنظر في عجائبه والعمل بذلك ما بقيت إنك على كل شيء قدير اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وادخلنا في الجنة بالقرآن اللهم اغفر لنا بالقرآن اللهم اهدنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم ارزقنا بالقرآن اللهم إني عبدك ابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضائك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي
ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب إني رب أعوذني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلي لي في ذريتي. إني تبت إليك وإني من المسلمين. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. ربنا ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. رب اجعلني مقيم صلاتي ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. ربنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وآخر الدعوانا أن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بذكر وآيات الحكيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. جزاكم الله خيرا كثيرا.